بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كلامه المجيد بعد نقول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان صدق الله العظيم هم الله تعالى کا شکر ادا کرتے ہیں کہ اس نے ہمیں اپنی زندگیوں میں دوبارہ رمضان کے مبارک مہینے کے اندر زندگی عطا فرمائی، رمضان کے روزے عطا فرمائے، اور اللہ کا کلام پڑھنا اور اللہ کا کلام سننا اللہ تعالیٰ نے ہمیں اس کی توفیق بخشی۔ یہ ہم سب کے لیے خوش نصیبی اور خوش بختی ہے، اس پر ہمیں اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ اور لاکھوں کروڑوں درود و سلام حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی ذات اطہر پر کہ جن کی وجہ سے ہم سب کو ہدایت نصیب ہوئی اور جن کی وجہ سے آپ اور میں آج اسلام پر عمل پیرا ہے۔ ناظرین محترم، آج انشاءاللہ دورہ قرآن کے سلسلے میں ہم پہلے پارے کے مضامین کے اوپر بات کریں گے، اور روزانہ ایک پارے کے مضامین انشاءاللہ ہم اس ایک گھنٹے کے اندر آپ کے ساتھ ڈسکس کریں گے۔ اس میں چند باتیں آپ ذہن کے اندر رکھیے۔ پہلی بنیادی بات تو یہ ہے کہ ہمارے کلاس کے اندر، ہمارے اس لیکچر کے دوران ہم انشاءاللہ مختلف اہم مضامین جو کسی بھی پارے کے اندر بیان ہوئے ہیں ان پر بات کریں گے۔ پورے سورت کا یا پورے پارے کا ایک اجمالی خاکہ شروع میں ہم بیان کریں گے، اور پورے گھنٹے کے لیکچر کے بعد ایک آخر میں ہم کہوت کا سلسلہ ہوگا، جس میں آپ کو سوال جواب کے ذریعے سے اس پورے مضامین، پورے پارے کی جو خلاصہ ہے وہ آپ کے سامنے آ جائے گا۔ اور تیسری اہم بات یہ ذہن کے اندر رکھیے کہ آپ دوران لیکچر کوئی سوال آپ کے ذہن کے اندر آئے، کوئی بات آپ کے ذہن کے اندر آئے، تو آپ آئی سی سی فیس بک کے پیج کے اوپر جو کمنٹس کا باکس ہے اس میں آپ اپنا کمنٹ لکھ سکتے ہیں، اپنا سوال لکھ سکتے ہیں، اور انشاءاللہ ہم کوشش کریں گے کہ ہم آخر میں اپنا لیکچر جب ختم ہو جائے تو اس کے آخر میں آپ کے سوالات کے جوابات بھی دے سکیں انشاءاللہ۔ تو ناظرین محترم، سب سے پہلے اللہ رب العزت کی جو پاک کتاب ہے قرآن مجید، اس کے حوالے سے چند باتیں انشاءاللہ میں آپ کے ساتھ رکھتا ہوں، اس کے بعد پھر ہم پہلے پارے کی طرف آئیں گے۔ قرآن اللہ کی آخری کتاب ہے جو اس نے انسانوں کی ہدایت کے لیے حضور علیہ الصلاۃ والسلام کے قلب اطہر کے اوپر نازل فرمائی ہے، اور بذریعہ جبریل امین یہ وحی اللہ کی طرف سے حضور علیہ الصلاۃ والسلام کے پاس لاتے رہے، اور 23 سال کے عرصے میں تقریباً قرآن کا نزول مکمل ہوا۔ حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی عمر جب 40 سال تھی تو پہلی وحی کا آغاز ہوا، اور جب حضور علیہ الصلاۃ والسلام اس دنیا سے رحلت کر کے چلے گئے تو اس وقت آپ کی عمر 63 سال تھی۔ تو مسلسل 23 سال تھوڑا تھوڑا قرآن موقع محل کی مناسبت سے اللہ رب العزت نے تھوڑی کچھ آیات وقتاً فوقتاً نازل فرمائی ہیں۔ تو یہ قرآن کریم، اس کی دو ترتیبیں ہیں۔ ایک ترتیب اس کی نزولی ہے کہ اللہ نے اس کو کب کون سی پہلی آیت نازل کی، اس کے بعد کون سی آیات نازل کی، اس کے بعد کون سی آیات نازل کی۔ یہ ہم سب جانتے ہیں کہ سب سے پہلے نازل ہونے والی آیات یہ سورہ علق کی 5 آیات ہیں، اقرا بسم ربک الذی خلق، خلق الانسان من علق، اقرا وربک الاکرم۔ اس کے بعد سورہ قلم ہے، سورہ مدثر ہے، سورہ مزمل ہے، اور دیگر صورتیں ہیں جو وقتاً فوقتاً، اور پوری نہیں، کچھ آیات ان کی نازل ہوتی رہی ہیں۔ تو قرآن کی ایک ترتیب وہ ہے جس سے یہ نازل ہوا ہے، اور قرآن کی دوسری ترتیب وہ ہے کہ جو ہمارے سامنے آج موجود ہے کہ یہ الحمدللہ سے شروع ہوتا ہے اور والناس پہ ختم ہوتا ہے۔ تو الحمدللہ سے لے کر والناس تک قرآن کریم کی یہ جو ترتیب ہے، اسے آپ ترتیب کتابی کہہ لیں، یہ کتاب کی ترتیب ہے، اور ایک ہماری پڑھنے کی، وہی پڑھنے کی جس طرح الحمدللہ سے ہم شروع کرتے ہیں اور والناس تک پڑھتے ہیں، تو وہ اس ترتیب پر جس طرح قرآن لکھا گیا اس طرح ہم تلاوت کرتے ہیں۔ تو قرآن کی جو آج ہم مضامین کے اوپر بات کر رہے ہیں یہ اسی ترتیب کے اعتبار سے بات ہوگی جس ترتیب سے قرآن لکھا ہوا ہمارے سامنے موجود ہے۔ ترتیب نزولی اس کا پورا ریکارڈ ہمارے پاس نہیں ہے، اور قرآن کریم کے مضامین کو سمجھنے کے لیے بھی اللہ کی طرف سے یہ باقاعدہ اللہ کی طرف سے پلان شدہ چیز ہے کہ کس صورت کو کس سے پہلے اور کس کے بعد رکھنا ہے۔ حضور علیہ الصلاۃ والسلام پر جب جبریل امین وہی لے کے آتے تھے تو وہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام کو اس بات سے آگاہ کرتے تھے کہ ان آیات کو کس صورت میں، کن آیات سے پہلے یا کن آیات کے بعد رکھنا ہے۔ اس لیے یہ ترتیب جو ہے قرآن کریم کی، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے جس کی اطلاع اور جس کی خبر حضور علیہ الصلاۃ والسلام کو دی گئی۔ دوسری بات سمجھنے کی یہ ہے کہ قرآن کریم کے اندر کچھ چیزیں ایسی ہیں کہ جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہیں،
यानी उसमें किसी इंसान की कोई राय या उसकी कोई मर्जी, उसका अमल दखल नहीं है। कुछ चीज़ें ऐसी हैं कि जो इज्तिहादी हैं, जो बाद में लोगों ने उसके हवाले से, तरतीब के हवाले से इख्तियार की हैं। तो मिसाल के तौर पर कुरान की जो तरतीब है किताबत के एतबार से कि पहले फातिहा है, फिर बकरा है, फिर आले इमरान है, ये तरतीब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तय करके गए हैं। और जाहिर बात है कि अल्लाह ने बतौर वही ये सारी तरतीब हुजूर अलैहिस्सलाम को बताई थी। और कुछ तरतीबात ऐसी हैं कि जो हुजूर अलैहिस्सलाम ने नहीं मुकर्रर की, बाद में इख्तियार की गई कुरान करीम को समझने के हवाले से, याद करने की आसानी के हवाले से। तो मिसाल के तौर पे जो पारों की तकसीम है कि कुरान के 30 पारे हैं, ये तरतीब अल्लाह की तरफ से नहीं है, ये तरतीब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कायम की। अल्लाह के रसूल के ज़माने में सूरतें ही थीं और सूरतों को ही जोड़ा गया था, पारे नहीं थे। तो पारे बाद में, ये तरतीब बाद में रखी गई है ताकि लोगों को कुरान करीम को याद करना, और एक महीने के अंदर अगर कोई मिसाल के तौर पे कुरान को ख़त्म करना चाहता है उसकी तिलावत, तो रोज़ाना एक पारा की तिलावत करे तो 30 दिनों में कुरान की तिलावत मुकम्मल होती है। या कोई अगर हिफ्स करता है तो उसे हिफ्स के हवाले से आसानी रहे कि उसे 30 पारे जो है वो उसमें तकसीम किया गया है। इसी तरह सूरतों के अंदर जो रुकू की तरतीब है कि हर सूरत में किसी में 6 रुकू है, किसी में 10 रुकू है, किसी में 20 रुकू है, तो ये जो रुकू है ये भी हुजूर अलैहिस्सलाम की तरफ से तयशुदा नहीं है, ये भी तरतीब बाद में तय की गई है। तो पारों की तकसीम और रुकुओं की तकसीम ये बाद में हुई है। अलबत्ता सूरतें 114 और उनकी तरतीब ये अल्लाह ताला की तरफ से हुजूर अलैहिस्सलाम ने तय कर दी हैं। इसके बाद एक और अहम चीज़ समझने की यह है कि सूरतों के दरमियान आपस में बाहमी एक रबत है, एक ताल्लुक़ है। ये जो सूरतें रखी गई हैं इसमें बहुत सी हिकमतें हैं कि पहले बकरा, पहले फातिहा, फिर बकरा और फिर दीगर बाकी सूरतें, तो इसके अंदर हिकमत है। और ये बातें इंशाल्लाह हम दोहरा कुरान के दरमियान सीखेंगे। मिसाल के तौर पर अल्लाह ताला ने सूरह फातिहा के बाद सूरह बकरा और सूरह आले इमरान को नाजिल फरमाया। अब सूरह बकरा जो है, ये जो सूरह फातिहा का एक लफ्ज़ है मग़दूब, जिन पर अल्लाह का गज़ब हुआ और जिनसे मुराद एक सही तफसीर के मुताबिक यहूद हैं, उनकी पूरी ज़िंदगी के ऊपर, उनकी तारीख के ऊपर एक तफसीली तबसरा इस सूरह बकरा के अंदर मौजूद है। और इसी तरह जो दूसरा लफ्ज़ है दाल, जो गुमराह हुए हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के पैरोकार, उनके ऊपर पूरा एक तबसरा सूरह आले इमरान के अंदर मौजूद है। तो ये मग़दूब और दाल की जो तफसीर है ये अगली दो सूरतों के अंदर बयान की गई है। इसी तरह से कुरान करीम के अंदर सूरह अनफाल और सूरह तौबा, ये दो जुड़ी हुई सूरतें हैं, घोड़े की शक्ल में है, तो इन दोनों का मौजू एक है, इस वजह से इनको इकट्ठा कर दिया गया और जिहाद इनका मौजू है। इसी तरह से अगर हम थोड़ा सा आगे चलें तो कुरान करीम के अंदर बहुत से मकामात पर हमें ये बात समझ में आती है कि ये जो सूरतें इकट्ठी रखी गई हैं, किस सूरत को किसके साथ मिलाया गया है, ये किसी खास हिकमत के तहत और ख़ास एक नज़म और तरतीब की वजह से ऐसा किया गया है। कुरान करीम की इब्तदा देखें और इंतहा देखें कि अल्लाह ताला ने कुरान करीम की इब्तदा के अंदर भी अपना तारुफ़ रब के तौर पर करवाया कि रब जो पालता है, जर्रे जर्रे को पालता है, कायनात में मौजूद हर चीज़ को पालता है। और अल्लाह ताला ने कुरान के इख्तिताम भी, जो आखिरी दो सूरतें हैं कुल औज़ु बिरब्बिल फलक और कुल औज़ु बिरब्बिन नास, उसमें फिर अल्लाह ताला ने अपनी रबूबियत और अपने रब होने का तारुफ़ जो है वो एक दूसरे अंदाज से करवाया है। तो ये कुरान करीम की इब्तदा और इंतहा के दरमियान एक रब्त है। फिर कुरान की हर सूरत के अंदर बाकायदा एक रब्त है, उसके अंदर जितने मजामीन बयान हुए हैं उनको आपस में जोड़ के और उनको आपस में एक तरतीब के साथ हमारे सामने रखा गया है। एक और बात दोहरा कुरान की इब्तदा में मैं आपके साथ शेयर करूँ, जिसे समझना हम सब के लिए ज़रूरी है, कि कुरान करीम का जो तालिब इल्म है, कुरान का मुतालिया करता है, तफसीर का मुतालिया करता है, उसे एक बात का लिहाज रखना चाहिए कि सूरतों का शान नज़ूल हुआ करता है, आयात का शान नज़ूल हुआ करता है, कि कोई आयत अल्लाह ताला ने किसी ख़ास पस मंज़र में, किसी ख़ास वाक़े के पेश नज़र और किसी अहम हिदायत के लिए अल्लाह ताला ने नाजिल की है, तो इसे शान नज़ूल कहते हैं। तो कुरानी आयात का जो शान नज़ूल है ये एक यानी इल्म कुरान का, उलूम कुरान का एक बाकायदा मज़मून है। इसके अंदर कुरान करीम की आयात को समझने में और कुरान करीम की तफहीम में आसानी हो जाती है। अलबत्ता इस हवाले से उसूल ये है कि हर वक्त और हर ज़माने के लिए वो आयात काबिले अमल है, उनकी इम्प्लीमेंटेशन हर ज़माने के अंदर होती है। ऐसा नहीं है कि हम ये कहें कि ये आयात यहूद के लिए नाजिल हुई थी इसलिए ये तारीख का हिस्सा है और अब दोबारा इनका हमसे कोई लेना देना नहीं है, बल्कि जो भी आयात जिस ज़माने में नाजिल हुई हैं, जिस वाक़े के पस मंज़र में नाजिल हुई हैं, वो उन आयात को समझने के हवाले से तो ठीक है कि उनकी तफहीम आसान होती है, समझना आसान होता है, लेकिन उनकी इम्प्लीमेंटेशन हर ज़माने और हर दौर के अंदर हुआ करेगी।
दूसरी एक अहम बात इस हवाले से हमें यह भी जहन में रखनी है कि एक कुरान करीम की आयात है और एक कुरान करीम की तशरीह और इसकी तफसीर है। तो कुरान करीम की जो आयात है या जो अल्फाज हैं ये अल्लाह के अल्फाज हैं, और कुरान की जो तशरीह है इन अल्फाज का जो माना बयान किया जाता है और इसके अंदर मौजूद जो अहकाम की तफसील बयान की जाती है, जो तारीख बयान की जाती है, ये अल्लाह की तरफ से नहीं होते, ये किसी आलिम की तरफ से, किसी मुफस्सिर की तरफ से ये चीज़ें बयान की जाती हैं। तो कुरान की तफसीर के अंदर या तशरीह के अंदर बहुत सी ऐसी बातें आ सकती हैं कि जो सबके लिए काबिल कबूल न हो, वो किसी की ज़ाती राय हो सकती है। इसी सिलसिले में एक अहम जो चीज़ है वो इसराइलियात हैं, जिसके ऊपर PhD का मौजू भी है कि कुरान करीम की आयात की तशरीह में बहुत सी बातें अहले किताब की जो किताबें हैं उनकी जो सोर्सेज हैं, बाइबल हो या तौरात हो या दीगर हो, वहाँ से नकल की गई हैं। तो पहले वक्तों में जब तफसीर लिखी गई तो जो जिन आयात में पहले अम्बिया का जिक्र किया गया और कुरान ने उनके बारे में तफसील नहीं बयान की, तो उनकी तफसील के लिए उस वक्त के मुफस्सरीन ने, उस वक्त के जो यहूद के उलमा थे या ईसाई उलमा थे, उनसे राबता किया और उनसे इन चीज़ों की वजाहत पूछी, या उनके यहाँ जो चीज़ें राय थी और मुसलमानों ने सुनी हुई थी कि इस आयत की तशरीह में या इस वाक़े की तशरीह में ये बात अहले किताब करते हैं, तो उन्होंने तफसीर में लिख दी है। इसे इसराइलियात कहते हैं। इसी तरह और बहुत सी ऐसी चीज़ें जिसमें किसी भी आलिम की ज़ाती राय इन्वॉल्व होती है, उसे हम कुरान की तशरीह कहते हैं, तफसीर कहते हैं, और वो उस आदमी की या उस आलिम की ज़ाती राय होती है, वो कुरान नहीं होता। हमारे यहाँ बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि कोई आदमी आके पूछता है सवाल कि इमाम साहब, मैंने ये बात सुनी है, तो क्या ये बात कुरान में कही गई है? हालांकि वो बात कुरान की तफसीर में लिखी होती है, कुरान में नहीं लिखी होती। तो ये अलग अलग चीज़ें हैं, इन्हें थोड़ा सा अलग समझने की ज़रूरत है। ये चंद तमहीदी बातें दौरा कुरान की इब्तदा में मैंने आपसे जिक्र करना थी। आज के पहले पारे के मजामीन की तरफ हम चलते हैं। जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने पहली सूरत नाजिल फरमाई, उसका नाम अल्लाह ने फातिहा रखा है, और ये नाम सूरतों के जो नाम हैं, इस हवाले से भी दो तीन बातें जहन के अंदर हमें रहनी चाहिए कि कुछ नाम हैं जो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद बताए हैं, सूरत के नाम खुद रखे हैं, और उनमें किसी दूसरे की राय का कोई अमल दखल नहीं है। लेकिन कुरान की सारी सूरतों के नाम अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से तयशुदा नहीं है, बल्कि कुरान की बाज़ सूरतों के नाम हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने मुतय्यन किए हैं, बताए हैं, और बाज़ सूरतें जो हैं वो बाद में उलमा ने उनके नाम रखे हैं। और उनके नाम रखने के अंदर जो अहम चीज़ रही है वो है कि सूरत का जो मज़मून है या सूरत के अंदर जो अहम बात है, उस पर मुश्तमिल कोई भी लफ्ज़ जो है या कोई भी कलेमा, उसे निकाल लिया जाए और उसे सूरत का नाम दे दिया जाए। उमूमन जो सूरत के पहले अल्फाज होते हैं उन्हें ही सूरत का नाम दिया जाता है। जैसे अब आगे बकरा आएगी तो उसमें जो सूरत बकरा के पहले तीन हर्फ हैं अलिफ लाम मीम, वो सूरत का नाम भी है। इसी तरह बकरा उसका नाम है, और भी उसके नाम हैं। तो फातिहा के भी बहुत से नाम हैं, लेकिन फातिहा का एक अहम नाम जो है, जो खुद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बयान फरमाया, वो एक तो फातिहा और दीगर कुछ नाम अहादीस के अंदर बयान हुए हैं। सूरह फातिहा ये पहली मुकम्मल सूरत है जो नाजिल हुई है, यानी इसकी फजीलत के अंदर ये बात हम जहन में रहनी चाहिए कि कुरान करीम की पहली मुकम्मल सूरत जो नाजिल हुई वो सूरह फातिहा। इससे पहले कोई सूरत मुकम्मल नाजिल नहीं हुई, आयात नाजिल हुई है, जैसे सूरह अलक है, इकरा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक, इसकी इब्तदाई 5 आयात नाजिल हुई, और मुफस्सिरीन के मुताबिक इसके अलावा सूरह मुदस्सिर की इब्तदाई 7 आयात, सूरह मुजम्मिल की इब्तदाई आयात और सूरह कलम की इब्तदाई आयात नाजिल हुई, और उसके बाद सूरह फातिहा मुकम्मल, पहली मुकम्मल सूरत जो है ये मक्का मुकरमा के अंदर नाजिल हुई। सूरतों की तरतीब में एक और चीज़ मक्की सूरतें और मदनी सूरतें हैं कि जो सूरतें मक्का मुकरमा के अंदर नाजिल हुई हिजरत से पहले वो सारी मक्की सूरतें हैं, और जो सूरतें हिजरत के बाद नाजिल हुई वो सारी मदनी सूरतें हैं। तो सूरह फातिहा जो है ये मक्का के अंदर नाजिल हुई, और पहली मुकम्मल सूरत ये सूरह फातिहा जो थी ये थी। इसके हवाले से एक और बात भी मुफस्सिरीन ने लिखी है और अहदीस के अंदर मौजूद है कि ये सूरत उन सूरतों में से है कि जो एक से ज़ायद दफ़ा जो है वो नाजिल की गई हैं। बाज़ आयात या बाज़ सूरतें अल्लाह ताला ने एक से ज़ायद दफ़ा नाजिल की, तो इसका शुमार उनके अंदर भी होता है। सूरह फातिहा की एक और दूसरी अहम चीज़ जो है वो सबे मसानी है। ये सबे मसानी इसका एक नाम भी है और इस सूरत की वजाहत भी है। तो सबे मसानी, सबा कहते हैं सात को, तो ये 7 आयात पर मुश्तमिल एक सूरत है कि जिसे अल्लाह ताला ने कुरान के पैरेलल एक अजीम तोहफे के तौर पर इसका जिक्र किया है।
अल्लाह ताला खुद कुरान में फरमाते हैं, वलकद आतीना का सब अमीन अलमसानी वल कुरान अलअजीम, हमने आपको सब मसानी और कुरान अजीम अता फरमाया। तो सब मसानी यानी कुरान करीम के अंदर एक सूरत जो है उसे कुरान करीम के साथ अलग से बयान करना उसके शान और मरतबे को बयान करता है। और इसी तरह एक हदीस में हुजूर अलैहिस्सलाम ने बात इरशाद फरमाई कि ये जो सब मसानी मुझे अता की गई हैं, ये जो सात आयात मुझे अता की गई हैं, इस जैसी आयात किसी दूसरे नबी को अता नहीं की गई। तो कुरान करीम में सूरह फातिहा जो है वो सब मसानी के तौर पर भी जानी जाती है। तीसरी अहम बात सूरह फातिहा के हवाले से ये समझ लें कि यह सूरत हर रकात में, नमाज की हर रकात में पढ़ना लाजिम है। यानी कोई ऐसी रकात नहीं है जिसमें ये सूरत की तिलावत ना होती हो। अगर आप बात जमात हैं तो इमाम इसकी तिलावत करते हैं, और मुक्तदी अगर जहरी नमाज है तो उसे सुनते हैं, अगर सिरी नमाज हो तो वो भी इसको साथ पढ़ लेते हैं। इसी तरह तरावीह की हर रकत में, नफल नमाज की हर रकत में, फ़र्ज नमाज की हर रकत में, सुन्नत की हर रकत में सूरह फातिहा की तिलावत होती है। तो ये यानी इस सूरत का जो मज़मून है इतना ख़ास और अहम है कि अल्लाह ने हर रकात में इसे पढ़ने का हुक्म दिया और बार बार इसको दोहराने का हुक्म दिया। इस सूरत की एक और अहम बात ये कि अल्लाह के साथ एक मुकालमा है, अल्लाह के साथ बातचीत है। और इस हवाले से भी हम आगे उस हदीस कुदसी का जिक्र करते हैं जिसमें अल्लाह ताला ने फरमाया कि यह सूरह फातिहा मेरे और मेरे बंदे के दरमियान तकसीम है, आधी मेरे लिए है, आधी मेरे बंदे के लिए है। तो ये सूरह फातिहा का मकाम और मर्तबा है कि इसे अल्लाह ने अपने साथ अपने बंदे को भी इसके कलाम के अंदर जो है वो शरीक किया है। पांचवी अहम बात यह कि इस सूरत के हवाले से एक खास चीज ये है कि ये अल्लाह की तरफ से फरिश्ते जो है ये खुशखबरी लेकर हुजूर अलैहिस्सलाम के पास आए, जैसे कि मैंने सब मसानी के हवाले से जिक्र किया कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपको अल्लाह ताला ने सब मसानी अता फरमाई है। और ये आयात और ये चीज जो है यानी सूरह फातिहा और इसके साथ सूरह बकरा की आखिरी दो आयात, ये दो आयात जो है ये अल्लाह ताला की तरफ से एक खास नूर, रोशनी और खास तोहफे के तौर पर आपको अता की गई है। और इसका वाकया सही मुस्लिम के अंदर मौजूद है। सही मुस्लिम में हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास से ये हदीस रिवायत की गई है। वो फरमाते हैं कि हुजूर अलैहिस्सलाम बैठे हुए थे और जिब्रील अमीन उनके साथ थे, तो जिब्रील अमीन ने आसमान से दरवाज़ा खुलने की आवाज़ सुनी और हुजूर को बताया कि आसमान का दरवाज़ा खुलने की आवाज़ है। और फिर जिब्रील अमीन ने फरमाया कि दरवाज़ा इससे पहले कभी खोला नहीं गया, पहली दफ़ा आसमान का दरवाज़ा खुला है। और फिर वहाँ से एक फरिश्ता नाजिल हुआ तो जिब्रील अमीन ने कहा कि यह फरिश्ता इससे पहले ज़मीन पर भेजा नहीं गया। और उस फरिश्ते ने आके हुजूर अलैहिस्सलाम को खुशखबरी दी कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपको दो नूर मुबारक हों, दो रोशनी आपको मुबारक हों, दो तोहफे आपको मुबारक हों, एक सबे मसानी ये सात आयात जो बार बार पढ़ी जाती हैं और एक सूरह बकरा की आखिरी दो आयात। उसके ऊपर इंशाल्लाह हम तीसरे दिन बात करेंगे जब उन आयात के मज़मून पर हम पहुँचेंगे कि अल्लाह ताला ने ये दो खास तोहफे आपको अता फरमाए हैं जो आपसे पहले किसी नबी को अता नहीं किए गए थे। तो सूरह फातिहा के हवाले से और भी बहुत सी बातें, यानी इसका नाम उम्मुल कुरान कहा गया, ये कुरान के तमाम मजामीन की असास और बुनियाद है, ये असासुल कुरान है, उम्मुल कुरान है, इसका नाम अल काफिया है, यानी किसी भी इंसान के लिए सिर्फ इस अकेली सूरत का नजूल ही काफ़ी है। इसी तरह से इस सूरत का नाम सूरह शिफा है कि ये शिफा देने वाली सूरत है, अगर इसको पढ़ के फूका जाए तो किसी भी बीमार को जो है वो शिफा मिलती है। इसके बाद हम आगे सूरह फातिहा के मजामीन की तरफ आते हैं। सूरह फातिहा के जो मजामीन है, जैसा कि मैंने कहा कि अल्लाह ने खुद फरमाया, हदीस कुदसी है, सही हदीस है कि अल्लाह फरमाते हैं कि ये सूरत मेरे और मेरे बंदे के दरमियान तकसीम है। तो अगर आप ये चार्ट स्क्रीन पर देख रहे हो जो अभी मेरे लैपटॉप की स्क्रीन पर मैंने इसको सामने किया है, उम्मीद है आप लोग भी देख रहे होंगे कि दाईं तरफ जो है वो एक इसका हिस्सा है, एक बाईं तरफ है और नीचे एक आयत है। तो अगर हम समझ लें कि पहली तीन आयात जो है ये अल्लाह ताला के लिए और इस तरफ की जो दो आयात हैं बाई तरफ की ये हमारे लिए, और नीचे जो दो एक आखिरी एक दरमियानी आयत है ये अल्लाह ताला ने इसको दरमियान में रखा है कि ये बंदे और मेरे दरमियान है। तो ये सूरा जो है इसको अगर हम तीन हिस्सों में भी तकसीम कर लें इस हवाले से कि एक सूरत का इब्तदाई हिस्सा है जिसमें दुआ मांगने के आदाब, क्योंकि ये सूरत जो है सूरत दुआ भी है, दुआ के आदाब इसके अंदर अल्लाह ने बयान फरमाए हैं। तो सूरत के इब्तदाई हिस्से के अंदर अल्लाह ने आदाब दुआ बयान फरमाए हैं और सूरत के आखिरी हिस्से में अल्लाह ताला ने दुआ सिखाई है कि कौन सी दुआ सबसे ज्यादा जरूरी और अहम है, इंसान को वो मांगनी चाहिए। और दरमियान में, सूरत के दरमियान में अल्लाह ताला ने इस
आयत या इस दुआ के हकदार होने का तरीका और नुस्खा बताया है कि कौन इसका हकदार है। तो आदाब दुआ, इस्तेहकाक दुआ और खुद दुआ, ये तीन चीज़ें जो हैं ये हमें इस सूरत के अंदर जो है वो नज़र आती हैं। तो आप सूरत का पूरा एक इमेज जो है वो जहन के अंदर रखें कि ये सूरत दुआ से मुतालिक है और वो दुआ के जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। देखें, हम इंसान बहुत ही हवालों से खुद गर्ज भी हैं, लालची भी हैं, हम अपने लिए खैर और भलाई चाहते हैं और हर हवाले से चाहते हैं और ये हमारी फितरत है। अल्लाह ने हमें ऐसा बनाया कि हमें हर किस्म की भलाई और खैर जो है उसकी तमन्ना भी करनी चाहिए। तो जब हम अल्लाह से खैर मांगते हैं ना, भलाई मांगते हैं, तो हम अल्लाह से अक्सर दुनिया की कामयाबी का जिक्र करते हैं। अल्लाह ताला मुझे अच्छी नौकरी दे दे, अल्लाह ताला मुझे औलाद दे दे, साले औलाद दे दे, अल्लाह ताला मुझे मेरे रिज़क में इजाफा कर दे, अल्लाह ताला मेरा फ़लाँ काम फंसा हुआ है, मैं फ़लाँ मुश्किल में फंसा हुआ हूँ उसे आसान कर दे। तो हम जो हमें वक्ती तौर पर मामला दरपेश होते हैं उनको हमेशा पेशे नज़र रखते हैं, और दुनियावी ज़िंदगी में जो सबसे अहम चीज़ है वो हिदायत है, उसे हम सरफे नज़र करते हैं। तो अल्लाह ने इस पूरी सूरत के अंदर जो सबसे मरकजी चीज़ बयान की है, जो समझने की है, वो ये है कि ऐ इंसान, इस दुनिया की ज़िंदगी के अंदर तेरी सबसे अहम ज़रूरत वो हिदायत है। हिदायत अगर तेरे पास है तो बाकी नेमतें भी तेरे लिए नेमत बन सकती हैं, बाकी चीज़ें भी तेरे लिए नेमत बन सकती हैं। लेकिन अगर तेरे पास हिदायत नहीं है, तू हिदायत से खाली है, हिदायत से दूर है, तो फिर बज़ाहिर तेरे पास दुनिया की जितनी भी नेमतें होंगी वो तेरे लिए नेमत नहीं होंगी, वो तेरे लिए ज़हमत होंगी। इसलिए अगर इंसान इस फ़लसफ़े को समझ ले तो वो हर वक्त अल्लाह से ये दुआ मांगता रहे कि अल्लाह मुझे हिदायत अता फरमा, ए अल्लाह मुझे हिदायत के रस्ते पर चला, ए अल्लाह मुझे उन लोगों में से बना के जो हिदायत के रस्ते पर चलने वाले हैं, जो सीधे रस्ते पर चलने वाले हैं। तो इसलिए इस बुनियादी नुक्ते को इस सूरत के हवाले से जहन में रखिए कि इसका मरकजी मौजू दुआ है, और दुआ किस चीज़ की? हिदायत की। तो हिदायत की दुआ और हिदायत का हुसूल, ये इंसान का मकसद होना चाहिए। इसीलिए अल्लाह ने हर रकात में इंसान को ये दुआ मांगने की ताकीद की कि अगर ये मांगते रहो और इस हिदायत के साथ वाबस्ता रहो तो तुम्हें कामयाबी मिल सकती है। इस सूरत की हम इंशाल्लाह भी तिलावत करते हैं और इसका तर्जमा, और उसके बाद जो अहम आयात हैं, जो अहम मजामीन हैं, उनमें कोशिश करेंगे कि हम आयात की तिलावत भी कर सकें और आयात का तर्जमा भी हम आपके सामने रख सकें। तो पहले इसकी हम तिलावत करते हैं और इसके तर्जमे को हम आपके सामने पेश करेंगे, उसके बाद थोड़ी सी हम उस हदीस कुदसी की बात करेंगे कि जो इस सूरत के हवाले से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बताई। तो अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, मैं पनाह मांगता हूँ अल्लाह की शैतान से जो मरदूद है। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, मैं शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो रहमान है, बहुत मेहरबान है, बहुत ज़्यादा रहम करने वाला है। अऊज़ु बिल्लाह को तावुज़ कहते हैं, यानी पनाह मांगना, और ये बहुत ज़रूरी है। कुरान करीम की तिलावत से पहले तावुज़ बहुत ज़रूरी है। अगर हम प्रोटेक्शन में और अल्लाह की हिफाजत में नहीं आएंगे तो फिर शैतान को हमें गुमराह करना शैतान के लिए आसान हो जाएगा। इसलिए अल्लाह से ये हिफाजत मांगना कि अल्लाह हमें अपनी हिफाजत अता फरमा, हम शैतानी वसवसों से और शैतानी जो उसकी तरफ से जो फंदे हमारे लिए तैयार किए गए हैं उनसे अपने आप को बचाना चाहते हैं, तो फिर हम अऊज़ु बिल्लाह कुरान की तिलावत से पहले लाजमी पढ़ें। और यही नसीहत और ताकीद अल्लाह ने कुरान करीम में सूरह आराफ में फरमाई, वइज़ा क़रअतल क़ुरआन फ़स्तईज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। जब आप कुरान की तिलावत करें तो पहले शैतान की पनाह मांगें अल्लाह ताला से कि अल्लाह ताला हमें शैतान की गुमराहियों से महफूज रखे। उसके बाद बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, इसको बसमला बोलते हैं, और ये अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि कुरान करीम की तिलावत से पहले नहीं बल्कि हर काम करने से पहले बिस्मिल्लाह रहमान रहीम पढ़ना मोमिन का शिवा होना चाहिए। इससे अल्लाह ताला उस काम में शामिल हो जाता है, अल्लाह की तरफ से बरकत शामिल हो, अल्लाह की तरफ से ताईद और नुसरत शामिल हो जाती है उस काम में जो मोमिन कर रहा होता है। तो ये तावुज़ और बसमला, ये दो अहम चीज़ें हैं, इन्हें जहन के अंदर रखना चाहिए। उसके बाद इस सूरत की आयात शुरू होती हैं जिसमें पहली आयत है अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, हर किस्म की तारीफ और शुक्र अल्लाह के लिए कि जो तमाम जहानों का रब है, अर रहमान अर रहीम, वो बहुत ही ज़्यादा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला है। मालिक यौमिद्दीन, वो मालिक है रोज़े जजा का। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, हम खास तेरी ही इबादत करते हैं और ख़ास तुझी से मदद मांगते हैं। इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, हमें सीधे रस्ते पर चला। सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूब अलैहिम वलद्दाल्लीन, हमें उन लोगों के रस्ते पर चला कि जो तेरे तरफ से इनाम याफ्ता हैं
और उन लोगों के रस्ते से हमें महफूज फरमा कि जिन पर तेरा गजब हुआ या जो गुमराह हुए, आमीन। तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अल्लाह ताला ने इस सूरत को अपने और बंदे के दरमियान तकसीम किया है। जब इब्तदाई तीन आयात हम पढ़ते हैं तो बेसिकली हम अल्लाह की तारीफ बयान करते हैं, और हिदायत की दुआ मांगने से पहले अल्लाह की तारीफ और हमद और सना और उसका शुक्र अदा करना और अल्लाह को उसका मकाम देना ये ज़रूरी है। आप किसी भी बड़े आदमी के पास जाएं, आप अपना सवाल रखें, तो आप बराह रास्त अपना सवाल रखने की बजाय अगर आप पहले उसकी शान के अंदर, उसकी तारीफ के अंदर दो कलिमात अदा करें तो उसके बाद आप अपना सवाल पेश करें तो वो आपका सवाल रिजेक्ट नहीं करेगा, वो आपके सवाल को पूरा करने की कोशिश करेगा। और अगर आप किसी बड़े आदमी के पास जाएं और जाते साथ उसे कहें कि मेरी ये ज़रूरत है, इसे पूरा कर दो, तो वो बावजूद इसके कि वो पूरा कर सकता हो, वो कहेगा अजीब आदमी है, इसे बात करने का तरीका भी नहीं है, ज़रूरत उसकी है, मांग मुझसे इस तरह रहा है जैसे मैं उसका हकदार हूँ, मुझे देना उस पर लाजिम है। तो अल्लाह ताला के सामने भी आते हुए पहले अल्लाह के सामने उसकी तारीफ, उसकी हमद बयान करें। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, अल्लाह जो तमाम जहानों का पालनहार है, पालने वाला है, हर हर जर्रे को पालने वाला है, और इस कायनात में जितनी गैलेक्सीज हैं उन गैलेक्सीज के अंदर जितनी मखलूकात हैं उन तमाम मखलूकात की तमाम ज़रूरतों को अल्लाह ताला हर वक्त पूरा करने वाला है। और ये जो लफ्ज़ है ना अर्रहमान अर्रहीम, इसमें दो पहलू हैं समझने के, क्योंकि ये लफ्ज़ बिस्मिल्लाह अर्रहमान अर्रहीम में हम पढ़ते हैं, रोज़ाना अर्रहमान अर्रहीम में पढ़ते हैं कि अल्लाह की रहमत बेपाया है, अल्लाह की रहमत बहुत ही ज़्यादा है। अल्लाह ने फरमाया कि वसियात कुल्ल शई, रहमती वसियात कुल्ल शई, मेरी रहमत हर चीज़ के ऊपर फैली हुई है, वसी और अरीज है। तो अल्लाह की रहमत बेपाया है, बहुत ज़्यादा है। और ये जो लफ्ज़ है रहमान, या तशान और गदबान के सीगे के ऊपर आता है, उस वज़न पर आता है, और अरबी का एक कायदा है कि जो भी नाउन, जो भी नाम इस स्केल के ऊपर आएगा उसमें शिद्दत का माना पैदा हो जाएगा, उसमें ज्यादती का माना पैदा हो जाएगा। तो आतशान वो होता है जिसे बहुत ज्यादा प्यास लगी हो, इसी तरह रहमान वो होता है कि जिसकी रहमत जो है वो ठाठे मारता हुआ समंदर हो, बहुत जोश मारती हुई उसकी रहमत हो जो हर तरफ फैली हुई हो। और अर्रहीम के माने के अंदर तसलसल है, कंटिन्यूटी है, कि वह मुसलसल रहम कर रहा है, जब से उसने कायनात बनाई और जब ये कायनात ख़त्म होगी उसकी रहमत मुसलसल बरसती रहेगी। उसकी रहमत सिर्फ एक वक्त के लिए नहीं है कि जब नबी मौजूद होगा तो रहमत बरसेगी और जब नबी दुनिया से चला जाएगा तो रहमत ख़त्म हो जाएगी, या जब नबी दुनिया में नहीं आया था तब अल्लाह की रहमत नहीं थी। उसकी रहमत मुसलसल है और उसकी रहमत के इजहार के मुख्तलिफ़ तरीक़े हैं। और फिर अल्लाह ने फरमाया कि यौम दीन को जहन में रखो, बदले के दिन को जहन में रखो, उसका सिर्फ और सिर्फ मालिक अल्लाह है, अल्लाह के अलावा बदले के दिन का कोई मालिक नहीं है, वह अकेला उस दिन का मालिक है। तो जब बंदा अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन पढ़ता है तो वो ये मत समझे कि सिर्फ वो कुरान की तिलावत कर रहा है और अल्लाह सुन रहा है, बल्कि हदीस कुदसी को समझना चाहिए जिसमें अल्लाह के रसूल ने हमें इतला दी, ये मैं बताया कि जब बंदा अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन कहता है तो अल्लाह ताला फरिश्तों से ये बात कहते हैं कि इस बंदे ने मेरी तारीफ बयान की, और अल्लाह जो अल्फाज अदा करते हैं वह है हमदनी अबदी, मेरे बंदे ने मेरी हमद बयान की, मेरी तारीफ बयान की। और जब बंदा अर्रहमान अर्रहीम कहता है तो अल्लाह ताला फरिश्तों के सामने फरमाते हैं असना अलैया अब्दी, मेरे बंदे ने मेरी तारीफ बयान की, मेरी तौसीफ की। और फिर जब बंदा मालिक यौमिद्दीन कहता है तो अल्लाह ताला अपने फरिश्तों से फरमाते हैं कि मेरे बंदे ने मज्जदनी अब्दी, मेरी बुजुर्गी बयान फरमाई। तो ये अल्लाह की तारीफ के अंदर जो कलिमात अदा किए जाते हैं, अल्लाह फरिश्तों के सामने जिक्र करते हैं, मेरा जिक्र करते हैं, आपका जिक्र करते हैं, और जो भी इस आयत को पढ़ता है अल्लाह उसका जिक्र अपने फरिश्तों के सामने करते हैं और उसका जवाब देते हैं। फिर जब हम पढ़ते हैं इया का नाबुदु व इया का नस्ताईन, कि ए अल्लाह हम खास तेरी ही इबादत करते हैं और खास तुझी से मदद मांगते हैं, तो फिर अल्लाह ताला उसके जवाब में फरिश्तों से ये कहते हैं कि ये जो उसने कहा है और ये इसके अंदर सच्चा है तो ये मेरे और इसके दरमियान तकसीम हो गया है। यानी इस आयत को अगर दो हिस्सों में तकसीम कर लें, इया का नाबुदू कि हम अल्लाह तेरी इबादत करते हैं तो ये अल्लाह के लिए खास है, वह इया का नस्ताईन हम तुझसे मदद मांगते हैं तो ये हमारे लिए खास है। तो अल्लाह फरमाते हैं कि ये आदि मेरे बंदे के लिए और आदि मेरे लिए है। और जब हम कहते हैं कि इहदिन अस्सिरात अल-मुस्तकीम, कि अल्लाह हमें सीधा रास्ता दिखा, तो अल्लाह अपने फरिश्तों से फरमाते हैं कि मेरे बंदे ने जो मांगा मैंने उसको वो अता कर दिया, हाजा लिअब्दी वलिअब्दी मा सअल, मेरे बंदे ने जो मुझसे सवाल किया मैंने उसको उसका सवाल, उसका जवाब दे दिया। तो ये इस सूरह फातिहा की अहमियत के हवाले से कुछ तफसील के साथ मैंने आपके सामने जो है ये बात बयान की है, ताकि जब हम इसको पढ़ें तो हमारे जहन के अंदर ये एहसास जो है वो रहना चाहिए कि हम अल्लाह से हिदायत की दुआ मांगते हैं।
और हिदायत के अंदर भी हम अल्लाह के इनाम याफ्ता बंदों वाली हिदायत मांगते हैं, उन लोगों की हिदायत से हम पनाह मांगते हैं, उन लोगों से पनाह मांगते हैं कि जिनके ऊपर अल्लाह का गज़ब हुआ या जो भटकाए गए। तो इसके बाद अगली जो सूरत है उसमें अल्लाह ताला ने इस सूरत का जवाब जो है वो दिया है दो अंदाज के अंदर। एक तो अल्लाह ताला ने ये बयान फरमाया कि अगर तुम मुझसे हिदायत मांगते हो तो हिदायत तुम्हारे लिए इस कलाम के अंदर मौजूद है मेरी तरफ से, और इस कलाम को पढ़ने के जरिए में तुम्हें हिदायत नसीब, इस कलाम को समझने के नतीजे में तुम्हें हिदायत नसीब होगी। और दूसरी चीज़ अल्लाह ने यह बयान फरमाई कि तुम अगर इनाम याफ्ता लोग अल्लाह की तरफ से जिन पर इनाम हुआ उनके बारे में मालूमात लेना चाहते हो, जानना चाहते हो, तो उसका जिक्र अगली आयत के अंदर, अगली सूरत के अंदर अल्लाह ने बयान फरमाया। और अगर तुम उन लोगों के बारे में जानना चाहते हो कि जिन पर अल्लाह का गज़ब हुआ, तो फिर उनका जिक्र भी अल्लाह ने अगली सूरत में बयान फरमाया, और इसी तरह जो गुमराह हुए उनका जिक्र भी अल्लाह ने अगली सूरत के अंदर बयान फरमाया। तो अब आगे पूरा कुरान जो है वो इस सूरत का जवाब है, इस हिदायत का जवाब है, जिस हिदायत का सवाल हम अल्लाह से करते हैं, अल्लाह ने पूरी सूरत, पूरा कुरान जो है वो इस सूरत के जवाब के अंदर हमें अता फरमाया। तो अगली सूरत सूरह बकरा है, इसके तारुफ के हवाले से इसका नाम अलबकरा है, इसी तरह इसका नाम सूरह अलिफ लाम मीम भी है और दीगर इसके नाम हैं। तो इन सूरतों के जो नाम हैं उस हवाले से भी हम आगे इसकी शान के अंदर, इसकी फजीलत में कुछ बात आपके सामने रखेंगे। ये मदनी सूरत है, फातिहा मक्की सूरत है, मक्का में नाजिल हुई, और ये सूरत जो है ये मदीना मुनव्वरा के अंदर नाजिल हुई। तो अब आप देखिए कि मक्का मुकर्रमा के अंदर इससे पहले कुरान करीम का एक बहुत खासा हिस्सा जो है वो नाजिल हो चुका है, बल्कि अकायद के हवाले से जितनी भी अहम हिदायत हैं वो अल्लाह ताला ने मक्की ज़िंदगी के अंदर नाजिल फरमा दी हैं, और बहुत ज़्यादा सूरतें, ख़ास तौर पर आखिरी पारों की जो सूरतें हैं वो पहले मक्का में नाजिल हो चुकी हैं। तो अल्लाह ने उसके बाद तरतीब के हवाले से सूरह बकरा को पहले रखा है। इसकी तकरीबन 286 आयात हैं और इसके 40 रुकू हैं। इसकी जो इनफरादियत है इस सूरत की, वो इस हवाले से है कि ये कुरान करीम की तवील तरीन, लंबी तरीन सूरत है, सबसे लंबी सूरत कुरान की, ज़ाहरी तौर पर भी, अल्फाज के एतबार से भी, और मानन भी, इसलिए कि इस हवाले से हुजूर अलैहिस्सलाम ने जो हदीस बयान फरमाई कि यह कुरान की चोटी की सूरत है, ये कुरान की जिस तरह हर चीज़ की चोटी और बुलंदी हुआ करती है, हर चीज़ में एक ख़ास, आप समझ लें कि हर चीज़ का एक ख़ास इम्तियाज़ हुआ करता है, तो इस सूरत का ख़ास, इस कुरान का ख़ास इम्तियाज़ इसकी ये सूरत जो है सूरह बकरा है। इसी तरह इसकी एक और अहम इनफरादियत यह है कि इसमें कुरान की सबसे अजीम आयत है, जिसे आयतुल कुर्सी कहते हैं, वो भी तीसरे दिन उस पर इंशाल्लाह हम तफसील से बात करेंगे। और कुरान की सबसे अजीम सूरत जो है, यानी कुरान की सबसे अजीम आयत, वो इसी सूरत के अंदर अल्लाह ताला ने नाजिल फरमाई। सूरह बकरा के हवाले से पहली जो अहम बात है इसके मकाम और मरतबे को जानने के लिए, वो ये कि यह कुरान करीम की चोटी है। अल्लाह के रसूल सल्लम ने फरमाया कि हर चीज़ की एक चोटी हुआ करती है, एक कोहान हुआ करती है, तो कुरान की जो चोटी है वो कुरान की सूरह बकरा है। आप समझे कि ये जो सनाम का लफ्ज़ इस्तेमाल हुआ है, इन्ना लिकुल्ली शैइन सनाम, तो ये हर बुलंद जगह को कहते हैं, तो किसी भी जगह पर आप चले जाएं उसमें जो बुलंदी की जगह है वो सनाम हुआ करती है। तो कुरान करीम की सूरतों को भी अगर देखें तो टॉप के ऊपर जो है वो सूरह बकरा आती है, इस वजह से कि इसके अंदर अल्लाह ने पूरी हिदायत के मज़मून को बड़ी तफसील के साथ अल्लाह ताला ने इस सूरत के अंदर बयान फरमाया है। दूसरी अहम चीज़ इस सूरत की वो आयतुल कुर्सी है, जो आयतों की सरदार है, तमाम आयात की सरदार आयतुल कुर्सी है जो अल्लाह ने इस सूरत के अंदर नाजिल फरमाई। इसी तरह तीसरी अहम चीज़ इस सूरत के हवाले से ये है, सही हदीस के अंदर अल्लाह के वसल्लम ने फरमाया कि अपने घरों के अंदर सूरह बकरा की तिलावत किया करो, और जिस घर में बकरा की तिलावत होती है उस घर में शैतान दाखिल नहीं होता। तो सूरह बकरा की बहुत ही ज़्यादा फजीलतें हैं, उनमें एक अहम फजीलत यह है कि जिस घर में यह तिलावत की जाए उस घर में शैतान दरअंदाजी नहीं कर सकता, दाखला उसका नहीं हो सकता। इसी तरह हम सलफ़ के दरमियान ये देखा करते थे और ख़ास तौर पर सहाबा के दरमियान भी, कि जब किसी लश्कर की सरदारी किसी को देना होती तो जो किसी सरदार का इंतखाब करने की वजह होती उसमें एक वजह यह भी होती कि उसे सूरह बकरा कितनी याद है। तो जो जितना ज़्यादा सूरह बकरा याद रखता है, जिसको जितनी ज़्यादा सूरह बकरा याद होती उतना ही वो लश्कर की सरदारी का हकदार हुआ करता। इस हवाले से ये पांचवी बात मैं आपके साथ पहले जिक्र कर चुका हूँ कि एक खसूसी फरिश्ता जो है वो अल्लाह ताला ने इस सूरत के अंदर जो आखिरी दो आयात हैं उनकी खुशखबरी देने के लिए हुजूर अलैहिस्सलाम की तरफ भेजा। और एक अहम बात और सबसे अहम बात हम सब के लिए जो हमारे अमल के हवाले से बहुत ज़रूरी है कि ये सूरत, इसे अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ज़हरवैन
زہروین اس کے ساتھ دوسری سورت کو ملا کے کہا، یعنی سورہ بقرہ اور سورہ آل عمران، ان دونوں سورتوں کے بارے میں اللہ نے فرمایا کہ یہ زہروین ہے. زہرہ یا زہروین کا مطلب ہوتا ہے بہت ہی یعنی خوش نما، بہت ہی زیادہ روشن، بہت ہی زیادہ بھلی صورتیں ہیں دونوں. اور اللہ کے رسول نے فرمایا کہ جو شخص ان کی تلاوت کرتا ہے، سورہ بقرہ کی تلاوت کرتا ہے اور سورہ آل عمران کی تلاوت کرتا ہے، تو یہ صورتیں جو ہیں قیامت کے دن غمامتین، یعنی دو بادلوں کی ٹکڑیوں کی شکل میں اس آدمی کے اوپر سایہ فگن ہوگی، اس آدمی کے اوپر سایہ کریں گی کہ جو دنیا میں ان کی تلاوت کرتا تھا. اور ظاہری بات ہے تلاوت ہدایت کے حوالے سے کہ یہ سورت جو ہے ہدایت کا ذریعہ بنے. سورہ بقرہ کے مضامین کو سمجھنے کے لیے اگر ہم اسے چار حصوں میں تقسیم کر لیں آسانی کے لیے، تو اس سورت کا ایک امیج ہمارے ذہن کے اندر جو ہے وہ بیٹھتا ہے، اس سورت کا ایک خاکہ ہمارے ذہن کے اندر آتا ہے. اس سورت کی جیسے کہ میں نے کہا 286 آیات ہیں، تو پہلی جو 39 آیات ہیں، آیت نمبر 1 سے 39 تک، یہ اس سورت کا ایک ابتدائی حصہ ہے جسے ہم تمہیدی یا اس کا ہم مقدمہ کہہ سکتے ہیں. اور اس کے بعد اس سورت کا دوسرا اہم حصہ جو ہے وہ بنی اسرائیل سے خطاب ہے. تو بنی اسرائیل جو امت مسلمہ سے پہلے امت مسلمہ تھی، اسے بنی اسرائیل کہا گیا ہے قرآن کریم کی زبان کے اندر، اس کا تفصیلی بیان اللہ تعالیٰ نے اس سورت کے اندر کیا ہے. اور سورت کا تیسرا اہم حصہ وہ آیت نمبر 142 سے آیت نمبر 283 تک ہے، جس میں اللہ تعالیٰ نے موجودہ امت مسلمہ کو احکام دیے ہیں، ان سے خطاب کیا ہے. اور پھر جس طرح ایک ابتدائی چھوٹا حصہ ہے، ویسے ہی ایک اختتامی چھوٹا حصہ ہے جسے اختتامیہ ہم کہہ سکتے ہیں، جہاں پہ اللہ تعالیٰ نے تین آخری آیات جو بہت اہم آیات ہیں، اس پر انشاءاللہ تیسرے دن ہم بات کریں گے، وہ ہیں. تو اس طرح اگر ہم سورت کو ذہن کے اندر رکھیں تو اس کے مضامین کو سمجھنا تھوڑا سا ہمارے لیے آسان ہوگا. اس سورت کے مضامین کو ایک دوسرے طریقے سے بھی ہم سمجھ سکتے ہیں. یہ کیونکہ میں نے جیسا کہ شروع میں کہا تھا کہ یہ صرف سورت کی تفہیم کے لیے چیزیں ہیں، یہ کوئی اللہ کی طرف سے چیزیں نازل نہیں ہوئیں اس طرح، یہ تفہیم کے لیے علماء نے اس کی تقسیم اس طرح سے کی ہے، بات سمجھائی ہے. تو اس سورت کے اندر عقائد کا ذکر کیا گیا ہے، عقیدہ توحید اللہ پر ایمان، عقیدہ رسالت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان، عقیدہ آخرت آخرت پر ایمان. تو یہ تین بنیادی مضامین جنہیں ہم عقائد کہتے ہیں ان کا اس سورت میں ذکر ہے. تاریخ، ہسٹری اور اس میں بنی اسرائیل کی جس ہسٹری، اس کا ایک تفصیلی ذکر اللہ نے ان صورتوں میں کیا ہے. اور تیسرے نمبر پر عبادات ہیں، جو ہم عبادات ایز اے مسلمان جتنی بھی عبادات کرتے ہیں ان کا ذکر ہے. اور چوتھے نمبر پر کچھ فقہی احکام ہیں مسلمانوں کی عملی زندگی کے حوالے سے جو اللہ نے اس صورت میں بیان فرمائے ہیں. تو اگر ہم عقائد کو، جو اللہ تعالیٰ نے عقائد اس صورت کے اندر بیان فرمائے ہیں، اس کو اگر سمجھنا چاہیں، تو جیسا کہ میں نے کہا کہ ایمان جو ہے، ایمان باللہ، اللہ پر ایمان، توحید جو ہے، اس کے حوالے سے کچھ آیات اللہ نے اس صورت میں نازل فرمائی. وہ صورت کی جو آیت نمبر 3 ہے، 3 سے لے کر 6 آیات، یہ آیات، اور پھر آیت نمبر 285 یعنی سیکنڈ لاسٹ آیت، آمن الرسول بما انزل الیہ من ربہ والمؤمنون، یہ ایمان کی وضاحت کے لیے، ایمان باللہ کی وضاحت کے لیے اللہ نے نازل فرمائی. اسی طرح اس صورت کے اندر رسالت، نبیوں پر جو ایمان ہے، اور پھر حضور علیہ السلام کی نبوت کے اوپر جو ایمان ہے، اس حوالے سے جو آیات نازل فرمائی وہ آیت نمبر 2 اور آیت نمبر 23 اس صورت کے اندر موجود ہے، وہ ابھی مضمون میں آئیں گی. اسی طرح آخرت کی زندگی کے اوپر اللہ نے دلائل دیے ہیں، جو قیامت کے بعد زندگی آئے گی، آخرت کی جو زندگی ہے، تو اس کے اوپر آیت نمبر 258 سے آیت نمبر 269 اور آیت نمبر 28 کیف تکفرون باللہ وکنتم امواتا، یہ آیت اللہ نے نازل فرمائی. جو تاریخ کا حصہ، ہسٹری، اس میں اللہ نے بیان فرمائی ہے، اور اس میں سے جو اسباق ہمارے لیے ہیں، اس میں انسانیت کا جو ابتدا ہوئی، حضرت آدم کا جو واقعہ ہے، وہ آیت نمبر 30 سے شروع ہو جائے گا. پھر بنی اسرائیل کی تفصیلی تاریخ ہے. اسی طرح اللہ تعالیٰ نے طالوت اور جالوت کا ذکر کیا، اور پھر حضرت ابراہیم علیہ السلام کی زندگی کا ایک پہلو، اور اس سے ہمارے لیے جو رہنمائی ہے اللہ نے، وہ اس میں بیان فرمائی ہے. اللہ تعالیٰ نے اس میں جن عبادات کا ذکر کیا اور اس حوالے سے جو ہدایات ہیں، اس میں نماز کی فرضیت اور نماز اور روزے سے صبر کی تاکید، پھر تحویل قبلہ کے، قبلہ کی تبدیلی کے احکام ہیں، اور نمازوں کی حفاظت ہے. یہ ارکان اسلام میں سے جو عبادات ہیں ان کا ذکر اللہ نے صورت میں کیا. تو روزے کی فرضیت کے حوالے سے کل انشاءاللہ ہم بات کریں گے، وہ آیات کل آئیں گی، آیت نمبر 183 سے 187. زکوٰۃ اور صدقہ، انفاق فی سبیل اللہ کے آداب اللہ نے بیان فرمائے، اور حج کی تفصیلات ہیں جو اس صورت کے اندر آگے چل کر یہ مضامین ہمارے سامنے آئیں گے. اسی طرح جو فقہی احکام ہیں مسلمان کی زندگی، عملی زندگی کے حوالے سے،
उसमें मुसलमान की जो अज़वाजी ज़िंदगी है, मियाँ बीवी की जो ज़िंदगी है, उस हवाले से निकाह हो, औरत की जो माहवारी के दिन होते हैं वो आदाब मुबाशरत, मियाँ बीवी की मुलाकात के आदाब, तलाक के मसाइल, इद्दत के मसाइल, रज़ात के मसाइल, ये सारे मसाइल दूसरे पारे के अंदर कल हम इंशाल्लाह इन पर डिस्कस करेंगे। शराब और जुए की हुरमत के जो इब्तदाई अहकाम है वो भी इस सूरत के अंदर अल्लाह ने नाजिल फरमाए, और हलाल और हराम के हवाले से चंद हिदायत दी, जिसमें मिसाल के तौर पर मुर्दार है, खून है, खंजीर है, गैरुल्लाह के लिए ज़िबाह करना, ये सारी बातें कल के मजामीन के अंदर आएंगी। इसी तरह वसीयत, हराम महीने, सूद और जितने भी मुसलमानों की फ़िक्ही अहकाम से मुतालिक हिदायत हैं, अमली ज़िंदगी से मुतालिक हिदायत हैं, ये सारा तकरीबन कल का हिस्सा, कल के मजामीन जो हैं वो इसी पर मुश्तमिल होंगे। आज का जो ज़्यादा यानी हिस्सा है उसमें बनी इसराइल की तारीख है। अगर आप सूरह बकरा को एक और हवाले से समझना चाहें तो ये इसका एक खूबसूरत नाम जो है वो डॉक्टर इसरार साहब ने अपने एक दर्स के अंदर बयान फरमाया कि इस सूरत का नाम उम्मतैन है, यानी ये दो उम्मतों के बयान के ऊपर मुश्तमिल सूरत है। तो दो उम्मतों से मुराद उम्मत मुस्लिमा जो हुजूर अलैहिस्सलाम की उम्मत है, और उम्मत साबिका की जो बनी इसराइल है, जिसका जिक्र अल्लाह ताला ने इस सूरत के अंदर तफसील से किया। तो अल्लाह ताला ने बताया कि जो पहली उम्मत थी उससे वो मनसब इमामत का और क़यादत का वो लेकर अल्लाह ने अगर उम्मत मुस्लिमा को दिया है तो उनके किन गलत कामों की वजह से, गलत आमाल की वजह से अल्लाह ने वो मनसब उनसे लिया और उम्मत मुस्लिमा को वो मनसब दिया। और दूसरा पहलू इसके अंदर समझने का ये है कि जिन कामों की वजह से, जिन गलत रवैयों और जिन गलत हरकतों की वजह से बनी इसराइल से वो इमामत और क़यादत ले ली गई और उम्मत मुस्लिमा को दी गई, अगर उम्मत मुस्लिमा भी आज उन्हीं गलत रवैयों और उन्हीं गलत कामों के ऊपर, उन्हीं गलत रस्तों के ऊपर चलना शुरू हो जाए तो फिर वो भी इस इमामत की हकदार नहीं रहती। इसलिए दुनिया की इमामत और क़यादत अल्लाह ने उसके लिए इल्म शर्त रखी है, अमल शर्त रखी है। तो ये इस सूरत के एक स्केच को जहन में रखने के लिए कि इसमें दो उम्मतों का जिक्र है, एक उम्मत वो जो उम्मत मुस्लिमा से पहले गुजरी है और उसको किताब दी गई, नबी दिया गया और दुनिया की इमामत और क़यादत दी गई, और दूसरी उम्मत की जो हुजूर अलैहिस्सलाम की उम्मत है जिसे उम्मत मुस्लिमा कहा गया है, उसका जिक्र इस सूरत के अंदर मौजूद है। तो आज इंशाल्लाह हम उम्मत साबिका जो पहली उम्मत है उस हवाले से बात करेंगे, और कल इंशाल्लाह हम उम्मत मुस्लिमा के हवाले से जो अहकाम है उनके ऊपर बात करेंगे। सूरह बकरा के अगर हम मजामीन की तरफ आएँ तो सूरह बकरा के मजामीन जो हैं, जैसा कि मैंने आपके सामने उस स्लाइड अभी शेयर की थी, कि इसे चार बुनियादी हिस्सों में तकसीम किया जा सकता है। एक पहला हिस्सा है जिसे हम तमहीदी हिस्सा कह सकते हैं, और उसके अंदर भी तकरीबन पाँच मेन बातें हैं जो अल्लाह ताला ने, पाँच अहम मजामीन हैं जो बयान किए हैं। तो पहला जो इस इब्तदाई हिस्से का पहला हिस्सा है उसमें अल्लाह ताला ने मुत्तकीन की सिफात बयान फरमाई है, जो अल्लाह पर ईमान रखते हैं उनकी सिफात अल्लाह ने बयान फरमाई, और वो सिफात क्या हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अलिफ लाम मीम, ज़ालिकल किताबु ला रैब फीहि हुदल लिलमुत्तकीन अल्लज़ीना युमिनून बिलगैब वयुकीमून अस्सलाह वमिम्मा रज़क़नाहुम युन्फिकून والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون। ये पांच चीज़ें अल्लाह ने बयान फरमाई कि अल्लाह पर ईमान रखने वाले या मुत्तकी लोग जो हैं, जो इस किताब से हिदायत हासिल करते हैं, उनमें ये पांच सिफात लाजमी होनी चाहिए। पहली कि वो गैब पर ईमान रखते हैं, वो गैब के ऊपर ईमान रखते हैं, अल्लाह के ऊपर, अल्लाह को बिन देखे वो मानते हैं, और ये ईमान की सबसे खूबसूरत बात है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस कुदसी के अंदर उन लोगों की तारीफ़ बयान फरमाई कि अल्लाह ताला उन लोगों की तारीफ़ बयान करते हैं कि जो मुझ पर बग़ैर देखे ईमान लाते हैं, और फिर अल्लाह ताला उन लोगों के इनाम का जिक्र भी करते हैं कि जब उनको उनका इनाम मिलेगा जो मुझे बिन देखे मुसलमान हुए, तो फिर उनकी जो खुशी है उसका अंदाज़ा आप कर सकते हैं। अल्लाह के रसूल सल्लम ने एक दफ़ा अपने सहाबा से पूछा, ए सहाबा, ऐ मेरे प्यारे सहाबा, मेरे प्यारे साथियों, तुम्हारा क्या ख्याल है कि मेरी उम्मत का वो कौन सा फ़र्द है कि जिसका ईमान सबसे अच्छा ईमान है, सबसे खुशनुमा ईमान है? तो सहाबा ने इस सवाल के ऊपर सोचा और फिर कहा कि सबसे अच्छा ईमान तो नबी का ईमान हो सकता है। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नबी कैसे ईमान नहीं लाएगा, उसके दिल के ऊपर तो अल्लाह का कलाम बराह रास्त नाजिल होता है, वो कैसे इनकार कर सकता है, वो तो ईमान लाएगा। तो सहाबा रज़ी अल्लाह ताला अजमाइन ने सोचा कि इसका मतलब है कि इसके बाद फिर जो नबी की दावत पर ईमान ले आए उसका ईमान अच्छा ईमान होगा।
तो उन्होंने कहा ऐ अल्लाह के रसूलम, फिर वो लोग कि जो आपकी दावत पर ईमान लाए, यानी हम लोग, हमारा ईमान जो है वो अच्छा ईमान है। तो अल्लाह के रसूलम ने फरमाया कि तुम कैसे ईमान नहीं लाओगे जबकि मैं तुम्हारे दरमियान मौजूद हूँ, अल्लाह का नबी मौजूद है जिस पर अल्लाह की आयात नाजिल हो रही और वो तुम्हें मुसलसल अल्लाह का पैगाम सुना रहा है, तुम कैसे उसका इनकार कर सकते हो। तो फिर सहाबा इकराम ने पूछा कि अल्लाह के रसूलम फिर आप ही बताइए। तो हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मेरी उम्मत में उसी उस फर्द का ईमान सबसे खूबसूरत ईमान है, सबसे अच्छा ईमान है कि जो अल्लाह की किताब को बग़ैर इस सबूत के कि कोई उसके सामने वही नाजिल हो रही हो, कोई उसके सामने नबी मौजूद हो, फिर भी उस पर ईमान ले आए। यानी वो लोग के जो तुम्हारे बाद आएंगे, जिन्होंने मुझे नहीं देखा होगा, बराह रास्त मुझसे बात नहीं की होगी, जिन्होंने अल्लाह की तरफ से नाजिल होने वाली वही को और उस वही को सुनाने वाले को नहीं देखा होगा, उन लोगों का ईमान सबसे अजीब ईमान है। तो ये जो गैब पर ईमान है ना, पोशीदा चीज़ पर ईमान, ये बहुत कीमती चीज़ है और यही ईमान की असल है कि आप अल्लाह के पर ईमान रखते हैं बग़ैर उसको देखे। और ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपना जो तरीक़ा रखा है, उस अपनी जो अल्लाह की जो सुन्नत है, उसमें ये बात समझने की है कि अल्लाह ख़ुद किसी से आकर हम कलाम नहीं होता दुनिया में। वो उसने अपने तरफ से जो तरीक़ा मुंतखब किया कि अपनी तरफ से हिदायत और रहनुमाई के लिए चंद अफराद का इंतखाब करता है जिन्हें हम नबी या रसूल कहते हैं, और वो इंसानों को बताते हैं कि तुम्हारा रब कौन है, और इंसानों का काम यह है कि वो रब पर उस रसूल के ज़रिए से ईमान ले आएं जिसकी उन्हें खबर दी जा रही है। दूसरी अहम सिफत अल्लाह ने सूरत के आगाज़ में, कुरान के आगाज़ में बयान फरमाई मुत्तकीन की, कि वो नमाज़ कायम करते हैं, वो नमाज के निज़ाम को कायम करते हैं। तीसरी अहम सिफत कि वो इन्फाक के आदी होते हैं, वो इन्फाक यानी अल्लाह के रस्ते में माल खर्च करते हैं। और ये बहुत ही अहम बात है कि इंसान अपनी मेहनत से कमाया हुआ माल अल्लाह के रस्ते में खर्च करे। और चौथी चीज़ अल्लाह ने जो मुत्तकीन की सिफात बयान फरमाई, उनमें चौथी चीज़ किताबों पर ईमान, जो कुछ अल्लाह ने नाजिल किया उस सब के ऊपर ईमान लाते हैं। और डेफिनेटली किताब पर ईमान के साथ रसूल पर ईमान भी लाजम व मंजूम है कि जो अल्लाह ने कुरान नाजिल किया उस कुरान को बयान करने वाला जो रसूल है उस पर भी ईमान लाते हैं। दोनों चीज़ों पर ईमान इसमें शामिल है। और आखिरी चीज़ अल्लाह ने बयान फरमाई, वबिल आखिरत हुम यूकिनून, कि वो आखिरत के ऊपर यकीन रखते हैं, वो आखिरत के ऊपर ईमान रखते हैं। और ईमान और यकीन को भी समझ लीजिए कि ईमान से अगला दर्जा यकीन होता है, जिसे कुरान ही ने इल्मुल यकीन कहा, कि वो यकीन की हद तक इस बात पर ईमान रखते हैं कि वो आखिरत में अल्लाह के सामने खड़े होंगे और अपने आमाल का हिसाब देंगे। तो ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से मुत्तकीन की सिफात और मुत्तकीन की जो अहम आप कह लें खसूसियात हैं, वो इब्तदा के अंदर अल्लाह ने बयान फरमाई। और अल्लाह ने फरमाया कि जो इन सिफात का हामिल हो, कुरान उसके लिए हिदायत है, हुदल लिल मुत्तकीन, कुरान हिदायत है इसके लिए। और फिर अल्लाह ने इन आयात के बाद फरमाया, उलाइका हुमुल मुफ्लिहून, ये लोग हिदायत पाने वाले, ये लोग फलाह पाने वाले हैं। तो ये सूरह बकरा की इब्तदाई पाँच आयात हैं और ये इसका इब्तदाई हिस्सा है। इसके बाद दूसरा हिस्सा जो है, जो पहला तमहीदी हिस्सा है, उसमें जो दूसरा मज़मून है वो उन लोगों के बारे में कि जो जिनको हम काफिर कहते हैं, अल्लाह की आयात का इनकार करते हैं, कि जो अपनी ज़िद और अपनी धर्मी की वजह से अल्लाह की आयात का इनकार करने वाले हैं। तो आयत 6 और 7 में अल्लाह ताला ने कुफ्फार का जिक्र किया कि जो अल्लाह की आयात का इनकार करते हैं और सिर्फ इस वजह से कि उन्होंने कसम खा ली है, उन्होंने ज़िद कायम कर ली है कि उन्होंने नहीं मानना, जो भी निशानी आप उनके सामने पेश कर दें, जो भी दलील आप उनको दे दें, वो मानने वाले नहीं हैं। तो अल्लाह फरमाते हैं कि जब वो अपना रवैया ये अपनाते हैं तो फिर ख़त्म अल्लाहु अला कुलूबिहिम व अला समाइहिम व अला अबसारिहिम गिशावा, फिर अल्लाह भी उनके दिल पर मोहर लगा देता है, फिर उनके लिए हिदायत मुमकिन नहीं रहती। इसके बाद अल्लाह ने तीसरे ग्रोह का जिक्र किया जिन्हें मुनाफिकीन कहते हैं। ये आयत नंबर 8 से 20 तक अल्लाह ने मुनाफिकीन का जिक्र किया है। और मुनाफिकीन वो लोग हैं कि जो ईमान लाने के बाद भी शक में पड़े हुए हैं, यानी इनका शुमार न 3 में होता है, न 13 में होता है, न इधर के न उधर के, बीच में फंसे हुए हैं। इस उम्मीद पर ईमान ले आए हैं कि अगर मुसलमानों को गलबा हासिल हो जाए तो मुसलमानों में इनका शुमार हो जाए, और दर पर्दा खुफिया तौर पर काफिरों से भी अपनी दोस्ती और अपना याराना रखा हुआ है, और इस्लाम की शिकस्त के लिए इस्लाम के खिलाफ और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ प्लानिंग्स करते हैं कुफार के साथ उनकी नशिस्तों में बैठकर। तो ये न इधर के न उधर के, तो ये मुनाफिकीन हैं जो तजब्जुब का शिकार हैं।
ना अपने कुरान ने इनको मुतजब्जबी न बई नदालिक ला इलाहा उला वला इलाहा उला कहा कि ये मुतजब्जब है, ना इधर के हैं ना उधर के हैं, ना शुमार मुसलमानों में होता है ना काफरों में होता है, बीच में फंसे हुए हैं, अपने आप को अटकाया हुआ है। और फिर अल्लाह ने इन आयात में इनके निफाक की वजह बयान की कि फ़ी क़ुलूबिहिम मरदुन, इनके दिल के अंदर बीमारी है। और बीमारी क्या है? दुनिया से मोहब्बत है, दुनिया से मोहब्बत और मौत से डर और खौफ जो है, इस वजह से इन्होंने दिल से, सच्चे दिल से इन्होंने ईमान कबूल नहीं किया। तो दुनिया से मोहब्बत जो है ये निफाक की तरफ लेके जाती है, और दुनियावी चीज़ों से मोहब्बत भी इंसान को निफाक की तरफ लेके जाती है। अगर इंसान जो दुनिया की नेमतें हैं इन्हीं की मोहब्बत में अपने आप को गिरफ्तार कर ले, माल से मोहब्बत कर ले, औलाद से मोहब्बत कर ले, और ये मोहब्बत इस अंदाज में हो कि वो दीन को पसे पुश डाल दे, या अपनी बीवी से मोहब्बत हो, या बीवी को शोहर से मोहब्बत हो और वो मोहब्बत दीन से दूर ले जाए, या इंसान किसी और इख्तदार की भूख के अंदर, या इंसान ताकत के नशे के अंदर किसी भी दुनियावी चीज़ मोहब्बत में ऐसा गिरफ्तार हो कि अल्लाह को भुला दे, तो फिर ये मोहब्बत जो है उसे निफाक की तरफ लेके जाती है। और ये एक और अहम निफाक या मुनाफिक की जो अहम खसलत है कि वो आखरत के बारे में शकूक व शुबहात का शिकार होता है, पता नहीं क़यामत होगी या नहीं, ऐसे ही खाम खा जो है वो वसवसे अपने जहन के अंदर पाल लेता है कि मैं मरूंगा, मिट्टी हो जाऊंगा और मिट्टी के बाद ख़त्म हो जाऊंगा। जैसे हमारे यहाँ बहुत कल आजकल सयाने मौजूद हैं जो ये गलत और ये गुमराही जो है फैलाते हैं कि इंसान मिट्टी में मर उसके बाद ख़त्म हो जाता है, उसका वजूद जो है वो ख़त्म हो जाता है, फिर कोई ज़िंदगी नहीं है। आज से हज़ारों साल पहले इंसान मरते चले आ रहे हैं, आज तक कोई दोबारा उठा तो कोई नहीं है, तो हम भी मरेंगे, ख़त्म हो जाएंगे। जैसा कि अल्लाह ने कुरान में कुफार का जिक्र किया कि वो ये कहते हैं, जब उन्हें ये कहा जाता है कि दोबारा उठाए जाओगे तो कहते हैं असातीरुल अव्वलीन, ये पहले लोगों की कहानियाँ हैं, ये तो मुमकिन ही नहीं है कि कोई दोबारा जो है वो दुनिया से उठाया जाए मरने के बाद। तो अल्लाह ने इनके बारे में फरमाया कि मुनाफिक के सारे अमल ज़ाया हो जाते हैं। वो जो ज़ाहिरी तौर पर आकर मस्जिद में दो दो घंटे, तीन तीन घंटे तरावी भी पढ़ता है, या नमाज पढ़ता है, या कोई अल्लाह के रस्ते में माल खर्च करता है, तो दिल में अगर निफाक है तो उसका ये अमल जो है वो कबूल नहीं होगा। ये तीसरा हिस्सा है मुनाफिकीन के ऊपर जो आयात हैं इब्तदाई हिस्से के अंदर। चौथा हिस्सा जो है इसमें अल्लाह ताला ने आयत नंबर 20 से 29 तक तमाम इंसानों के सामने हिदायत का पैगाम रखा है, तौहीद की दावत रखी है। और आगाज होता है आयत नंबर 20 का, या अय्युहन नास उबुदू रब्बकुमुल्लज़ी खलक़कुम वल्लज़ीन मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तकून। ऐ इंसानों, अपने उस रब की बंदगी इख्तियार करो जिसने तुम्हें पैदा किया और तुमसे पहले सारे ही इंसानों को पैदा किया। तो अल्लाह ने तमाम इंसानों को हिदायत पर आने और हिदायत को कबूल करने की दावत दी है, यानी तौहीद की दावत दी है। और फिर अल्लाह ताला ने इंसान को उसका मकाम याद दिलाया है कि तुम खालिक की मखलूक हो, तुम खालिक नहीं हो, तुम पैदा करने वाले नहीं हो। अफराय तुम मा तखलुकून, कि तुम अपनी तरफ से तुमने कोई चीज़ नहीं पैदा कर ली है, तुम तो अल्लाह की तरफ से पैदा किए गए हो, तुम मखलूक हो। तो अपने आप को मखलूक की हैसियत में रखकर खालिक को पहचानो कि तुम्हारा खालिक कौन है। अल्लज़ी जअल लकुमुल अर्ध फिराशा वस्समा बिनाअ वअंज़ल मिनस समाई माअ फअखरज बिही मिनस समराति रिज़्क़न लकुम। अल्लाह तो वो है कि जिसने ज़मीन को तुम्हारे लिए बिछौना बनाया है, इसे तुम्हारे लिए जाय करार बनाया है, ये फ़ज़ा में मुअल्लक़ है, लेकिन इस पर तुम चलते हुए, इस पर दौड़ते हुए, इस पर बैठते हुए कभी तुम्हें डर नहीं लगता कि तुम लुढ़क जाओगे, कहीं गिर के फिसल जाओगे, बल्कि तुम अपनी सारी फ़ज़ा में मुअल्लक इस छोटे से नुक्ते के ऊपर जो है वो तुम खड़े हो, अपने सारे मामूलात ज़िंदगी चला रहे हो। तो अल्लाह ने फरमाया कि वो अल्लाह जिसने ज़मीन को बिछौना बनाया, वो अल्लाह के जिसने आसमान को तुम्हारे ऊपर बग़ैर सुतून के खड़ा किया, और वो अल्लाह के जो आसमान से पानी बरसाता है और ये पानी ज़मीन से गल्ले उगाता है और तुम्हारे लिए खुराक का सामान बनता है। अपने उस खालिक को पहचानो और उस पर ईमान लाओ। और फिर अल्लाह ने तमाम इंसानों के सामने ये चैलेंज रखा कि अगर तुम ये समझते हो कि कुरान अल्लाह का कलाम नहीं है, ये मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अपना कलाम या किसी और इंसान का कलाम है, तो फिर तुम्हें कुरान चैलेंज कर रहा है कि तुम इस जैसी एक आयत भी, इस जैसी कोई आयत, कोई छोटी आयत बना के ले आओ अगर तुम ताकत रखते हो इसकी। और फिर अल्लाह ने कहा कि तुम ये काम नहीं कर सकते, और तुम हरगिज़ ये काम नहीं कर सकते, ये मुमकिन ही नहीं है कि तुम कुरान जैसा कोई कलाम बना के पेश कर सको। आज के दौर में तो हम अरबी के उस लेवल के ऊपर नहीं हैं। ये उन लोगों से खिताब हो रहा है कि जो उस वक़्त अरबी ज़बान के माहिर थे, अदबियात के माहिर थे, कि ज़बान उनके घर की लोंडी थी, वो ज़बान के अंदर
खिताबत के हवाले से, शेर व शायरी के हवाले से, उसके अदबी नुक्तों के हवाले से माने जाते थे, उन लोगों से ये कहा जा रहा है कि तुम अगर अल्लाह का कलाम इसे नहीं मानते तो फिर इस जैसा कलाम पेश करके दिखा दो। तो ये कुरान की तरफ से खुला चैलेंज उस वक़्त के लिए और क़यामत तक के लिए तमाम इंसानों के लिए। और इसके बाद अल्लाह ताला ने इंसान को इन आयात में ये बात बताई कि हुवल्लज़ी ख़लक़लकुम मा फ़िल अर्ज़ी जमीआ, अल्लाह ने इस कायनात में जो कुछ भी पैदा किया वो तुम्हारे लिए पैदा किया है, इंसानों के लिए अल्लाह ने पैदा किया है। इंसान को इस कायनात के अंदर अल्लाह ने बादशाहत दी है कि वो इस कायनात के अंदर तसर्रुफ़ करे, इसे इस्तेमाल करे, इसके अंदर जितने वसाइल अल्लाह ने दिए हैं उन्हें इस्तेमाल करे, जितनी नेमतें अल्लाह ने दी हैं उन्हें इस्तेमाल करे। नेमतों के इस्तेमाल पर अल्लाह ने कोई पाबंदी नहीं रखी, बल्कि कायनात को मुसख़्खर किया इंसान के लिए। इसके बाद इस इब्तदाई हिस्से का जो आखिरी हिस्सा है, पांचवा हिस्सा, उसमें अल्लाह ताला ने इंसान के खलीफे होने का जो मौजू है वो बयान किया कि इंसान को अल्लाह ने इस कायनात में पैदा किया, इस दुनिया पे भेजा बतौर खलीफा बना के। और आयत नंबर 30 से 39 तक तफसीली तौर पर अल्लाह ताला ने ये खिलाफत का जो मजमून है इसको बयान फरमाया। तो अल्लाह ने इंसान को मस्जूद मलाइक बनाया है कि ये इंसान, इसके सामने फरिश्तों ने अल्लाह के हुक्म से सजदा किया है। तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि अल्लाह ने इंसान को फरिश्तों पर फजीलत और बरतरी अता की है, इंसान को मस्जूद मलाइक बनाया है और फरिश्तों के ऊपर इसे बरतरी दी है। और जब फरिश्तों ने यह सवाल अल्लाह से पूछा कि अल्लाह आप इस इंसान को पैदा कर रहे हैं जो ज़मीन में आपका खलीफा होगा, तो हमें तो लगता है कि यह ज़मीन में फसाद फैलाएगा, खूनरेजी करेगा, तो अल्लाह ताला ने फरमाया कि मैंने आदम अलैहिस्सलाम को पैदा किया, वअल्लमा आदम अलअस्मा कुल्लहा, और मैंने आदम को तमाम उलूम का, तमाम चीज़ों का इल्म अता फरमाया है। तो इल्म जो है ये खिलाफत की मेराज है, इल्म जो है ये खिलाफत की, आप समझ लीजिए कि इल्म की वजह से इंसान को खिलाफत दी गई है। और इल्म दो किस्म का है, एक इल्म वो है कि जो वही के ज़रिए से इंसान को अता किया गया, जिसका इल्म हासिल नहीं किया जा सकता, यानी उसका, उसको जो है वो आप किसी किताब को पढ़ के या किसी चीज़ को पढ़ के या तजर्बे से हासिल नहीं कर सकते। वो वही का इल्म जो अल्लाह ताला नबियों के ज़रिए इंसानों को अता करता है, वो वही का इल्म है, वो अल्लाह की तरफ से ही नाजिल होता है। दूसरा इल्म है जो इक्तिसाबी है, जिसे आप गेन करते हैं, जिसे आप हासिल करते हैं, जिसमें रियाजियात का इल्म है, जिसमें हयातियात का इल्म है, जिसमें बॉटनी का इल्म है, बायोलॉजी का इल्म है, केमिस्ट्री का इल्म है, फिजिक्स का इल्म है। आज की तरक्की याफ्ता दुनिया के अंदर इल्म की जितनी सूरतें हैं, इनका असल मंबा अल्लाह ने इंसान की फितरत में रखा है, और यही इस लफ्ज़ का माना है, अल्लमा आदम अलअस्मा कुल्लहा, अल्लाह ने आदम की सृष्ट के अंदर, उसकी फितरत के अंदर हर चीज़ का इल्म जो रख दिया है, हर चीज़ का इल्म जो है अल्लाह ने आदम के जरसूमे में रखा है। इसलिए नस्ल इंसानी के अंदर आहिस्ता आहिस्ता इल्मी तौर पर जो तरक्की हो रही है, और आज इंसानियत जिस तरक्की पर, जिस उरूज पर और जिस बुलंदी पर खड़ी है कि जिसके बारे में शायर ने क्या खूब कहा है कि मैं हैरत हूँ दुनिया क्या से क्या हो जाएगी, कि मेरे आँख झपकने से आज मेरा मोबाइल जो है वो ऑन होता है और ऑफ होता है, मेरी आँख के इशारे से मैं अपने घर का दरवाज़ा बंद करता और खोलता हूँ, लॉकिंग सिस्टम जो है अब मेरे आज़ा जो है वो मुझे किसी चाबी की ज़रूरत नहीं है, किसी मुझे कोड की ज़रूरत नहीं है, मेरे आज़ा जो है, मेरे फिंगरप्रिंट्स जो है, ये मेरे लिए एक तरह से मेरे पासवर्ड्स हैं, मेरे कोड्स हैं। यानी आप समझ लीजिए कि इससे ज़्यादा तरक्की और इससे ज़्यादा उरूज जो है इंसान, बस यही एक बात रह गई है कि उसने उड़ना भी नहीं सीखा, बाकी तो सारी इल्म की जो इंतहा है और जो तरक्की की इंतहा है, टेक्नोलॉजी की इंतहा है, उसमें इंसान जो है वो पहुंच चुका है। तो अल्लाह ने इंसान की सृष्ट में बात रखी। फिर इसके बाद अल्लाह ताला ने हज़रत आदम और इबलीस का वाक़या ज़िक्र किया। इसमें एक बुनियादी बात समझ लें कि आदम अलैहिस्सलाम जो थे ये मिट्टी से पैदा किए गए थे, अल्लाह ने इनको मिट्टी से पैदा किया है, और अल्लाह ने फरिश्तों को नूर से पैदा किया है, रोशनी से पैदा किया है, और तीसरी मखलूक जो अल्लाह ने पैदा की ये जिन है, जिन्हें अल्लाह ने नार से पैदा किया है। तो अल्लाह ने जब फरिश्तों से कहा कि सजदा करें, तो तमाम फरिश्तों ने सजदा किया जो नूर से पैदा किए गए थे, लेकिन नार से पैदा होने वाला एक शैतान जिन, जिसका नाम इबलीस या अज़ाज़ील बयान किया गया है, उसने सजदे से इनकार किया। और रिवायात में ये तफसील आती है कि अज़ाज़ील ये फरिश्तों के, नारी मखलूक होने के बावजूद फरिश्तों में इसका शुमार होता था अपनी इबादत, अपने ज़ोहद और तकवे की वजह से। लेकिन जब कहते हैं ना कि फतूर आ जाए, जब इंसान गलत रस्ते का इंतखाब कर ले, गलत रवैये का इंतखाब कर ले, तो फिर अल्लाह किसी को ज़बरदस्ती नहीं रोकता। तो अल्लाह ने इससे कहा कि आदम को सजदा करो, सब ने सजदा किया, इस नारी मखलूक ने, आग से पैदा होने वाले ने कहा, अल्लाह तू मुझे मिट्टी से पैदा होने वाले के सामने सजदा होने के लिए
सजदा करने के लिए कहता है, ये मुमकिन नहीं है, ये तो कोई माकूली बात नहीं है, मैं सजदा नहीं करूंगा। तो अल्लाह ने उसी वक्त कहा कि मेरे हुक्म के आगे अगर किसी ने भी उसको ठुकराया, उसे नहीं माना, तो वो मेरी रहमत से दूर कर दिया जाएगा, वो धुतकार दिया जाएगा। इसीलिए शैतान को रजीम कहा गया है, ये मर्दूद है, ये ठुकराया हुआ है। तो अल्लाह ने इसे कहा कि तू मेरी रहमत से दूर हो जा। उस वक्त शैतान ने अल्लाह से मोहलत मांगी, ए अल्लाह, आदम की वजह से मैं तेरी रहमत से दूर हुआ हूँ, मुझे धुतकारा गया है, तो अब मुझे तू मोहलत दे कि मैं आदम और इसकी औलाद को भी बहलाने के लिए, फिसलाने के लिए जो कुछ कर सकता हूँ करूँ। तो अल्लाह ताला ने उसे मोहलत दी है क़यामत तक कि वो आदम और उसकी ज़ुर्रियत को बहलाने फिसलाने के लिए, दुनिया की मोहब्बत पैदा करके, गुनाहों से मोहब्बत पैदा करके, खुदा से गफलत का तरीका इख्तियार करके, यानी जो भी तरीका उसको किसी के लिए समझ में आए वो करता है। और शैतान ने, यह आगे मज़मून तफसील के साथ आएगा, अल्लाह ने फरमाया कि शैतान तुम्हारा खुला दुश्मन है और उसकी दुश्मनी ऐसी है कि शैतान को हम देख नहीं सकते, वो खुफिया तौर पर प्लानिंग करता है और हमारे लिए, हर इंसान के लिए अलग अलग प्लानिंग करता है। उसने सारे इंसानों के लिए एक एजेंडा नहीं बनाया, बल्कि हर इंसान के लिए उसने अलग अलग एजेंडा बनाया हुआ है। तो अल्लाह ने फरमाया तुम्हारा खुला दुश्मन है, इससे बच के रहो, इसके वसवसों से, इसकी गुमराहियों से अपने आप को बचाओ। और फिर इसी सिलसिले की जो आखिरी आयत है उसमें अल्लाह ने फरमाया फ़इम्मा यातियन्नकुम मिन्नी हुदन फ़मन तबिया हुदाया फ़ला खौफ़ुन अलैहिम वला हुम यहज़नून। इस ज़मीन पर आने के बाद अब आदम अलैहिस्सलाम की ज़ुर्रियत, आदम और उनकी ज़ुर्रियत और शैतान, ये दो आपस में एक दूसरे के खिलाफ सफ़ आ रहा है। तो जो अल्लाह की तरफ से आने वाली हिदायत की इत्तबा करेगा, पैरवी करेगा, अल्लाह ने फरमाया कि वो हिदायत याफ्ता है, उसे किसी किस्म का खौफ और गम नहीं होगा। और जो अल्लाह की आयात का इनकार करेगा, दरअसल वही भटका हुआ और अल्लाह की रहमत से दूर है। इसके बाद आयत नंबर 40 से लेकर आयत नंबर 141 तक ये सारा बनी इसराइल के हवाले से तफसीली बयान है अल्लाह ताला ने सूरत के अंदर किया। और जैसा कि मैंने कहा कि सूरत में दो उम्मतों का जिक्र है, अल्लाह ताला ने उम्मत मुस्लिमा को उससे पहले होने वाली उम्मत के बारे में बताया और उस उम्मत के हवाले से अल्लाह ने यह बात बयान फरमाई कि वो तुमसे पहले उम्मत मुस्लिमा थी। वो ऐसी उम्मत थी कि अल्लाह ने फरमाया फद्दलतुकुम अलल आलमीन, मैंने उसे तमाम जहानों के ऊपर फजीलत अता की थी, इतनी शान और मर्तबे वाली थी। और फिर अल्लाह ने फरमाया कि मैंने उसके ऊपर क्या क्या इनामात किए थे। तो इसका जो, इसको अगर हम तकसीम करें, ये चार्ट अगर आपके सामने आप देख रहे हो, तो ये आयत नंबर 40 से 141 को अगर हम डिवाइड कर दें समझने के लिए और इसको मज़ीद थोड़ा सा खोलें, तो आयत नंबर 40 से 46 जो इब्तदाई 7 आयात हैं, इन 7 आयात में अल्लाह ताला ने एक फिर से एक बनी इसराइल को दावत इस्लाम दी है कि बनी इसराइल अभी भी वक्त है, इस दावत को कबूल कर लो। और बनी इसराइल से मुराद हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की औलाद, हज़रत याकूब अलैहिस्सलाम की औलाद को बनी इसराइल कहा है कुरान ने। और आप समझ लीजिए कि ये बनी इसराइल जो थे, ये तकरीबन 1900 कबल मसीह, यानी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से 1900 साल पहले, 1900 या 2000 साल पहले ये शुरू हुए, हज़रत याकूब और उनकी औलाद से। और हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जब आए तकरीबन 1400 साल पहले हज़रत ईसा से, उस वक़्त ये उम्मत मुस्लिमा बने, यानी उस वक़्त इनको नबी मिला। उनको नबी तो इससे पहले भी थे, लेकिन शरीयत तौरात की शक्ल में शरीयत मिली। तो जिस उम्मत के पास नबी आ जाए, शरीयत लेकर, अल्लाह की किताब लेकर आ जाए, तो वो उस वक़्त की बेहतरीन उम्मत हुआ करती है। उस उम्मत के पास क़यादत और सियादत हुआ करती है और उस उम्मत की जिम्मेदारी होती है कि वो शहादत अलन्नास का फरीज़ा अदा करे, लोगों के सामने अल्लाह के लिए गवाह बन जाए कि वो लोगों को अल्लाह के दीन की तरफ बुलाने वाली उम्मत बने। तो ये मकाम और मरतबा अल्लाह ने बनी इसराइल को अता किया था। तो बनी इसराइल ने, उनको फिर से अल्लाह ने दावत इस्लाम दी। ये पहली जो 7 आयात हैं बहुत खूबसूरत आयात हैं और इनमें अल्लाह ताला ने बड़ी प्यारे अंदाज में उनसे कहा कि ऐ बनी इसराइल, मेरे वादे को याद करो जो मैंने तुम्हारे साथ किया था, कि तुम मेरे वादे को वफा करो, मैं तुम्हारे साथ वादे को वफा करूंगा, मेरे बताए हुए और मेरे नबियों के बताए हुए रस्ते पर चलोगे तो मैं दुनिया की इमामत और क़यादत तुम्हें अता करूंगा। और फिर अल्लाह ने फरमाया कि ईमान ले आओ उस किताब पर जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पे नाजिल की गई है, जो अपने से पहले आने वाली किताबों की तस्दीक करती है। और फिर अल्लाह ने फरमाया कि वस्ताइनु बिस्सबरी वस्सला, ये सबर और नमाज के जरिए से अल्लाह से मदद और इस्तेआनत तलब करो। और बेआईन ही यही हुक्म कल सूरह बकरा के अगले हिस्से में आएगा, अल्लाह ने मुसलमानों को, उम्मत मुस्लिमा को भी यही हुक्म दिया है। और फिर अल्लाह ने फरमाया कि नमाज, इसको इख्तियार करो,
और अगरचे रुकू और सजदा ज़ाहरी तौर पर फिजिकली कोई मुश्किल नहीं है, लेकिन अल्लाह ने फरमाया इन्नहा लकबीरतुन इल्ला अलल खाशईन, ये प्रैक्टिस जो है, ये फिजिकल ट्रेनिंग जो है रुकू और सजदे की, ये भारी पड़ जाती है बहुत से लोगों पर, लेकिन सिर्फ उसके लिए आसान होती है कि जो अल्लाह की खशियत इख्तियार करते हैं। तो पहली आयात में दोबारा बनी इसराइल को दावत दी गई है कि इस्लाम ले आओ और हुजूर अलैहिस्सलाम के ऊपर जो किताब नाजिल हुई उसको मान लो। इसके बाद आयत नंबर तकरीबन 49 से 121 तक एक तफसीली खिताब है बनी इसराइल के साथ। तो पहले हिस्से में अल्लाह ने इनामात का जिक्र किया, ऐ बनी इसराइल मैंने कितने इनामात तुम्हारे ऊपर किए, देखो तुम सहरा के अंदर थे, तुम्हारे ऊपर छत नहीं थी, मैंने बादलों को तुम्हारे लिए छत बनाया, तुम सहरा के अंदर थे, पानी का इंतजाम नहीं था, मैंने पत्थर की चट्टान से तुम्हारे लिए पानी के चश्मा जारी किया, और एक चश्मा नहीं, इसना आशारा, मैंने 12 चश्मे हर कबीले के लिए अलग अलग चश्मा मैंने जारी किया। और फिर अल्लाह ने फरमाया क्या तुम भूल गए हो कि मैंने तुम्हारे ऊपर मनोसलवा नाजिल किया था, यानी आसमान से तुम्हारे लिए तैयार शुदा खाना नाजिल हुआ करता था। तो अल्लाह ने अपने इनामात का जिक्र किया और फिर अल्लाह ने बनी इसराइल की नाकदरी, नाशुक्री, अल्लाह के अहकाम की नाफरमानी उसका जिक्र किया कि देखो मेरे एहसानात देखो और अपने करतूत और अपनी हरकतें देखो, तुमने क्या किया, यकफुरून बि आयातिल्लाह, अल्लाह की आयात का इनकार किया, वयक्तुलून अलंबिया, तुमने अंबिया का कत्ल किया, और फिर उसके बाद तुमने अल्लाह की बताई हुई हदों से तजावुज करना शुरू कर दिया, जिस चीज को अल्लाह ने हलाल कहा तुमने उसे हराम करार दिया, जिसे अल्लाह ने हराम कहा उसे तुमने हलाल करार दिया, तुमने अल्लाह की आयात को فَوَيْلٌ لِّلَّذِينَ يَكْتُبُونَ الْكِتَابَ بِأَيْدِيهِمْ ثُمَّ يَقُولُونَ هَذَا مِنْ عِندِ اللَّهِ لِيَشْتَرُوا بِهِ ثَمَنًا قَلِيلًا, तुमने अल्लाह की आयत अपनी तरफ से लोगों को लिख के देना शुरू कर दी, अपनी तरफ से फतवे लिख के देना शुरू कर दिए कि अल्लाह का ये हुक्म है, अल्लाह ने इसे हलाल कहा, इसे हराम कहा, हलाल और हराम के पैमाने तुमने खुद मुकर्रर कर लिए, अल्लाह की शरीयत को तुमने पसे पुश डाल दिया। और फिर अल्लाह ने यहाँ पे जिक्र किया कि तुमने अल्लाह की तरफ से जो हफ्ते के दिन इबादत के लिए तय किया गया था और सब्त का कानून था, ये सूरह आराफ में इसकी तफसील आएगी, तुमने उसके खिलाफ वर्जी की, तो फिर अल्लाह ने तुम्हारी पकड़ की और उन लोगों ने जिन्होंने खिलाफ वर्जी की थी अल्लाह ने उनको बंदर बना दिया, अल्लाह ने उनको दुनिया के सामने इबरत बना दी कि मैं, मेरे हुक्म की अगर खिलाफ वर्जी हो तो मैं चाहूँ तो दुनिया के अंदर भी तुम्हें इबरत बना सकता हूँ, तमाशा बना सकता हूँ। और इसके बाद फिर अल्लाह ताला ने उस वाकये का जिक्र किया कि बनी इसराइल जब गाय के पुजारी हो गए थे, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जब कोहे तूर पे गए अल्लाह के पास, ये सूरह ताहा में तफसीली तौर पर ये सारे मज़ामीन फिर भी रिपीट होंगे, इसलिए आज इजमान और इख्तिसार के साथ मैं आपके सामने बयान कर रहा हूँ, फिर इंशाल्लाह जैसे जैसे जिस सूरत में जिस बारे में ये बात आएगी इसको इंशाल्लाह हम मज़ीद वजाहत के साथ बयान करेंगे। आज इसका एक इजमाली खाका पूरे कुरान के अंदर जो बनी इसराइल पर अल्लाह के इनामात और बनी इसराइल के साथ जो खिताब है उसका खुलासा और समरी अल्लाह ने पहले पारे के अंदर हमें बयान फरमाई है। तो अल्लाह ने फरमाया कि जो बनी इसराइल गाय की मोहब्बत का शिकार हो गए थे, गाय के पुजारी हो गए थे, तो उस मोहब्बत को दिल से निकालने के लिए अल्लाह ने गाय को ज़िबा करने का हुक्म दिया। तो अल्लाह ने एक गाय ज़िबा करने का हुक्म दिया था, लेकिन जब उन्होंने उस पर अमल करने की बजाय उसमें कीड़े निकालने शुरू किए और हज़रत मूसा से कहा कि हमें तो समझ नहीं आ रही किस किस्म की गाय हो, उसका रंग कैसा होना चाहिए, उसकी फिजीक कैसी होनी चाहिए, उसके लिए जो है वो उसकी उम्र कितनी होनी चाहिए, तो अल्लाह ने फिर उनको तायुन करके उस गाय के बारे में कहा कि जिससे वो बहुत मोहब्बत करते थे कि इसे कुर्बान करो। इसी तरह अल्लाह ताला ने बनी इसराइल के जो मुगालते थे, जो उनकी तरफ से उनके खाम ख्यालात थे, उनके गलत नज़रियात थे, अल्लाह ने उनका जिक्र किया है कि ये तुम्हारी खाम ख्याली है कि तुम यहूदी होने की वजह से या ईसाई होने की वजह से जन्नत में चले जाओगे, ऐसा नहीं होगा। तो यहाँ पे बतौर खास पहले पारे में बला का लफ्ज़ अल्लाह ने दो दफ़ा इस्तेमाल किया, और बला का जो लफ्ज़ होता है ये किसी मफरूजे के जवाब के तौर पर उसका मुकम्मल रद्द करने के लिए होता है। तो जब यहूद ने ये सोचा कि यहूदी या नसरानी होने की वजह से वो जन्नत में चले जाएंगे, तो अल्लाह ने फरमाया बला मन असलम वजहहु लिल्लाह वहुवा मुहसिन, बल्कि तुम नहीं यहूदी नसरानी होने की वजह से जन्नत में नहीं जाओगे, जो ईमान लाएगा, इस्लाम कबूल करेगा और अपने आप को अल्लाह के सुपुर्द कर देगा वो जन्नत में चला जाएगा। इसी तरह इनका एक मुगालता ये था कि वकालू लन तमस्सना नारु इल्ला अय्यामन मादूदा, हमें चंद दिनों के लिए आग छुएगी, अगर छुएगी भी तो उसके बाद हम जन्नत में आ जाएंगे। तो अल्लाह ने फरमाया तुमने मेरे से कोई अहद बांध रखा है, मेरे से तुमने कोई एग्रीमेंट लिखवाया हुआ कि मैं तुम्हें लाजमी जन्नत में लेके जाऊंगा, अल्लाह ने फरमाया मेरे साथ किसी का कोई एग्रीमेंट नहीं है। वहां पे भी अल्लाह ने फरमाया बला मन कसब सय्यतन व हातत बिही खतियतु फौलाइक असहाबुन नार, ये जान लो कि जो भी अपनी बुराइयों की वजह से अपने आप को बुराइयों के गड़े में फेंक दे, अपने ऊपर गलती को, गुनाह को सवार कर ले, तो फिर वो जहन्नम का
उसका ठिकाना है, वल्लज़ीन आमनू व आमिलुस सालिहात, और जो लोग ईमान लाए और अमल सालेह करें जन्नत उनका ठिकाना होगी। इसी तरह इन आयात में अल्लाह ताला ने बनी इसराइल के एक दीगर गलत काम का जिक्र किया कि ये जादू के रसिया हो गए थे, जादू के शौकीन हो गए थे, जादू सीखते थे। तो अल्लाह ने हारूत और मारूत दो फरिश्तों को नाजिल किया और वो फरिश्ते इनको कहते थे कि जादू मत सीखो, और ये उन फरिश्तों से कहते थे कि हमें जादू सिखाओ। और जादू के अंदर भी वो जादू का अमल कि जिसके ज़रिए से मियाँ और बीवी के दरमियान तफरीक पैदा हो जाए, ये जादू का बदतरीन फेल है, जादू के अंदर बदतरीन किस्म है कि मियाँ और बीवी को एक दूसरे के बारे में बदजन करने के लिए जादू किया जाए। और बड़ी बदकिस्मती है आज हमारे मुसलमान माशरे के अंदर, हमारे मुसलमान घरों के अंदर ये कुछ हो रहा है। हमारे घरों में माएँ अपने बेटों को अपनी बहुओं के साथ अलग करने के लिए और बहुएं बेटों को अपनी बहनों से और अपनी माओं से दूर करने के लिए ये जादू का अमल करवाती हैं। मर्द भी करवाते हैं, औरतें भी करवाती हैं, लेकिन बदकिस्मती से औरतें इस काम के अंदर ज़्यादा इन्वॉल्व हैं। तो अल्लाह ने फरमाया कि जादू कुफर है, ये अल्लाह की तरफ से भेजी हुई शरीयत का इनकार है, इसलिए जादू मत सीखो, जादू का अमल मत करो। तो अल्लाह ने बनी इसराइल के इस रवैये का जिक्र भी किया कि हारूत और मारूत के जरिए अल्लाह ने इन्हें जादू से बचने की तलकीन की, लेकिन ये उससे बाज नहीं आए बल्कि अपनी उसी रविश पर कायम रहे। तो ये आयत नंबर 121 तक यही मजामीन चलते रहेंगे। उसके बाद आयत सूरत का जो आखिरी हिस्सा है आयत नंबर 122 से आयत नंबर 141 तक, उसमें दोबारा बनी इसराइल को अल्लाह ताला ने फिर से दीन की तरफ दावत दी और उन्हें कहा कि देखो, तुम इब्राहिम अलैहिस्सलाम को अपना जद्द अमजद कहते हो, उन्हें अपना बड़ा कहते हो, तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम तो अल्लाह के दीन की तरफ लोगों को बुलाने वाले थे, वो तो हनीफ थे, वो तो यकसू होकर अपने आप को अल्लाह के हवाले कर चुके थे, और बैतुल्लाह इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने ताबीर किया अपने बेटे इस्माइल अलैहिस्सलाम के साथ मिलकर, और दोनों कितनी खूबसूरत दुआ मांगते थे, रब्बना तकब्बल मिन्ना, ए परवरदिगार तेरी तौफीक से तेरा घर कायम किया है, अब इस खिदमत को अपनी बारगाह में कबूल कर ले। और फिर इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने दुआ की, अल्लाह इस बस्ती के रहने वालों को रिज्क के अंदर कसरत अता फरमा, इस बस्ती के रहने वालों को अमन अता फरमा, ए अल्लाह मेरी नस्ल के अंदर से ऐसे लोग पैदा कर, ऐसे नबी पैदा कर कि जो लोगों की हिदायत का जरिया बने, उनको हिकमत की तालीम दे, उन्हें किताब की तालीम दे, उनके नफूस का तज़किया करे। तो अल्लाह ताला ने इब्राहिम अलैहिस्सलाम की तमाम दुआओं को सुना। तो बनी इसराइल से इस आखिरी हिस्से में ये कहा गया है कि वकालू कूनू हूदन औ नसारा, ये कहते हैं कि यहूदी बन जाओ या नसरानी बन जाओ, हिदायत याफ्ता हो जाओगे। तो अल्लाह ने फरमाया कि नहीं, बल्कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम की मिल्लत की इत्तिबा करो और पैरवी करो, हिदायत तब मिलेगी। तो आयत का इस सूरत का जो आखिरी हिस्सा है उसमें अल्लाह ताला ने बनी इसराइल को दोबारा दीन की तरफ दावत दी और उन्हें याद करवाया कि जिस इब्राहिम को तुम अपना बड़ा कहते हो, अपना पैरो अपना अपना अपने लिए रहबर और मॉडल समझते हो, उस इब्राहिम का तो तरीका ये था कि उसने अल्लाह का रंग इख्तियार कर लिया था, सिबगतल्लाह वमन अहसनु मिनल्लाह सिबगा वनहनु लहू आबिदून, अल्लाह से बेहतर रंग किसका हो सकता है, सबसे बेहतरीन रंग तो अल्लाह का रंग है। तो ये कुरान करीम के अंदर पहले पारे के जो मजामीन है, आज हमने उनके ऊपर बात की है, और ख़ुलासे के तौर पर इख्तितामी बात मैं आपके साथ यही जिक्र करूँगा कि अल्लाह ताला ने जिनके ऊपर अल्लाह का गज़ब हुआ उनके सारे आमाल, उनकी सारी हरकतें एक एक करके हमारे सामने इस पारे के अंदर बयान फरमाई हैं कि उन्होंने क्या क्या गलती की, अल्लाह के नबियों के साथ क्या मामला किया, उसकी तरफ से जो हिदायत मिली उनके साथ क्या मामला किया, उनके आपस के जो मामलात थे, जो अखलाकी मामलात हैं एक दूसरे के साथ, जो बर्ताव है, और ख़ास तौर पर मियाँ और बीवी का, यानी वो माशरा अखलाकी तौर पर इस कदर करप्ट हो चुका था कि दूसरे की जो किसी की निकाह के अंदर बीवी मौजूद है उसे तोड़ने के लिए, उस बीवी को अपने निकाह में शामिल करने के लिए जो पहले से मनकूह है, जादू का अमल करना, यानी इस कदर अखलाकी तौर पर गिरा हुआ वो माशरा था जिस वजह से अल्लाह ने जो जिम्मेदारी इमामत की उसको दी थी वो उससे वापस ली है। तो ये अहम, बहुत ही अहम असबाक हैं जो अल्लाह ने इन आयात के अंदर हमारे लिए बयान फरमाए हैं। मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि आप सब जो है वो कोशिश करें कि इस पूरी जो पूरा पारा है 141 आयात है, कल के दर्स से पहले अगर आप इस पूरे खुलासे को जहन में रखते हुए जो भी आपके सामने बयान किया पढ़ने की कोशिश करें, और आयत का तर्जमा यानी पूरे पारे का तर्जमा पढ़ने में मैक्सिमम आपको 45 मिनट या 50 मिनट लगेंगे, तो आपको ये पूरा मजमून और पूरा स्केच जो है वो जहन के अंदर पुख्ता हो जाएगा, जो जो अहम चीज़ें मैंने हाईलाइट की हैं, क्योंकि हमने दौरे कुरान के अंदर कुरान करीम की आयात पढ़ना और उनके तर्जमा पढ़ना इस तरीके को इख्तियार नहीं किया। ये तो आप घर में
किसी भी वक्त कर सकते हैं, खुद कर सकते हैं या दो चार अफराद मिल के कर सकते हैं। मेरा मकसद यह है कि इस दौरा कुरान के ज़रिए कुरान करीम का फहम और कुरान के मज़ामीन का एक इमेज आपके जहन के अंदर पुख्ता हो, और आप ख़ुद जब कुरान को पढ़ें, उसके तर्जमे को पढ़ें, तो ये खुलासा कुरान जो मैं आपके साथ अभी शेयर कर रहा हूँ आपको कुरान की तफहीम में आसानी और मदद करे। इसलिए काम ख़त्म नहीं हुआ, मैंने खुलासा बयान किया है, अब आपका काम है कि आपने कल की क्लास से पहले इस पूरे पारे का तर्जमा पढ़ना है, और किसी जगह कोई इश्काल हो जाए, कोई सवाल आ जाए, तो आप जो है वो बराह रास्त सवाल मुझे लिख सकते हैं। अभी ICC की जो फेसबुक का ये जो कमेंट बॉक्स है इसमें आप सवाल लिख सकते हैं, तो सवाल हमारे सामने आएगा तो इंशाल्लाह हम उसको जवाब देने की कोशिश करेंगे। और कोशिश करें कि आप तवज्जो से इसको सुने, और कोई भी बात, कोई भी इश्काल हो तो उसे लिखें, ताकि उस इश्काल जो हो सकता है किसी और के जहन के अंदर भी हो लेकिन वो पूछ ना रहा हो, तो उसके सामने भी वो इश्काल आ जाए और उसका जवाब आ जाए, तो हम सबको समझने में आसानी हो। आखिरी बात आज के इस पूरे दर्स के हवाले से कि बनी इसराइल से अल्लाह ने यह कहा था कि मेरे साथ किए हुए वादे को निभाओ, मैं तुम्हारे साथ किए हुए वादे को पूरा करूंगा, यानी मेरे भेजे हुए नबी की इत्तबा करो, मेरी भेजी हुई किताब पर अमल करो, तो मैं तुम्हें दुनिया और आखिरत की कामयाबियां और सरफराजियां अता कर दूंगा। यही बात अल्लाह ने उम्मत मुस्लिमा से कही है। अल्लाह ने फरमाया फज़कुरूनी अज़कुरकुम, मेरा जिक्र करते रहो मैं तुम्हारा जिक्र करूंगा, यानी मुझे याद रखो मैं तुम्हें याद रखूंगा, मेरे बताए हुए तरीके पर चलते रहो ये दुनिया की इमामत और क़यादत मैं तुम्हें देता रहूंगा। इसलिए हम सबको ये समझना है कि कुरान की हर आयत मुझसे मुखातिब है, आपसे मुखातिब है, और हमें दावत अमल दे रही है। अल्लाह ताला मुझे और आपको कुरान करीम को समझने और उस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। व आखिर दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।